Thank you very much, participants, brothers and sisters. It's my great privilege to invite you and greet you on behalf of PMRO, which is Pakistan Minorities Rights Organization, a lobby group based in the United Kingdom for the last 11 years. And we are a very group of concerned Pakistani Christians who always try to raise the voice of our community in the UK Parliament, as well as various other parliaments in the, around the world. Also, we try to engage local media, very active also on social media. And when this problem was brought to our attention, we decided that we are going to do something about this. And so the first thing, we, in terms of fact finding, what we did was to invite all the people who are current board members and those who were able to come. We were able to have a similar meeting with them. But then we realized that we need to do need to go one step further and also take the opinion of previous board members, which most of them are here with us. Very pleased to have you with us. And the desired outcome of today's meeting is basically twofold. One is to give us a perspective, which was in our blind sight by listening previously only to the current board members. And the second desired outcome is also to take your advice that what do you think on the basis of your experience, that what's the way forward, where do we go from here? And I think that without further ado, we'll go one by one. I will call the name, and if you can kindly introduce yourself briefly, and then we'll go into a formal discussion. We have Ashir John with us, who is with Pakistan Today, and he has a lot of questions. Brother Azim Asi has a lot of questions for clarification, and I'm sure we'll be able to walk away from this meeting with these two desired outcomes that we have come up. Come today to achieve, to fact find, as well as possibility of a way forward, feasible, pragmatic way forward, how to salvage this this hospital. So I will call one by one, and so Reverend Majid Abel Sir, please. Thank you, Asif Saab. God bless you. मेरा नाम पादी मजीद एबल है. मैं नौलखा चर्च का पास्टर हूँ यहाँ पे लाहौर में. प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान का मॉडरेटर हूँ. गुजरांवाला थियोलॉजिकल सेमिनरी भी आप चुके काफी कुछ एक दो लोगों का मैं उसके सिलसिले में सुनता रहता हूँ कंसर्न्स. आई एम करेंटली द चेयरपर्सन फॉर दैट बोर्ड आल्सो. सो जी हेलो. थैंक यू ऑनरेबल जमशेद रहमतुल्लाह साहब. मेरा नाम मैं बेसिकली आई एम अ लॉयर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट. लास्ट 43 इयर्स से मैं वकालत कर रहा हूँ. आई हैव फॉर्मर जज ऑफ लाहौर हाई कोर्ट और जो क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान की क्रिएशन के बाद फर्स्ट क्रिश्चियन जज बना था. फिर मैं इंटरिम गवर्नमेंट नजम सेठी साहब की गवर्नमेंट इंटरिम उसमें मैं मिनिस्टर था. फिर फॉर्मर क्रिश्चियन कॉलेज चार्टर्ड यूनिवर्सिटी उसका मैं चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ गवर्नर्स रहा. अभी मैं चेयरमैन एमेरिटस हूँ और भी जो पॉसिबल फोरम्स हैं क्रिश्चियन कम्युनिटी में उसमें मैं अपनी कॉन्ट्रीब्यूशन करने की कोशिश कर रहा हूँ. थैंक यू सर. सुलेमान अख्तर साहब जी. जैसे कि आपने मेरा नाम ऑलरेडी बता दिया, मैं सेंट एंड्रयूज चर्च इल्फर्ड के साथ मुंसलिक हूँ. भाई शहीदार जो हमारे चेयरपर्सन है और मैं एज ए चर्च कोऑर्डिनेटर इनके साथ एक टीम का हिस्सा हूं और इसके साथ साथ आपके साथ भी काफी अच्छे. थैंक यू भाई. शाहीन जार साहब जी. मैं मेरा तौरफ तो इतना लंबा नहीं है जितना दूसरों का होगा. मैं बेसिकली आई एम ए चार्टर्ड एनवायरमेंटल हेल्थ प्रैक्टिशनर, रिटायर्ड सिविल सर्वेंट, मैनेजमेंट ग्रेड सिविल सर्वेंट, और अभी एक लोकल अथॉरिटी में काम कर रहा हूँ, एशियन कांग्रीगेशन सेंट एंड्रयूज चर्च, where Achim is also a member. Excellent. And also, the, more importantly, I'm the executive member of the Pakistan Minority Rights Organization. And Professor Christy Munir Sahib. I'm Christy Munir, and I'm a PhD chemistry from Wayne State University, Michigan, USA. I served as faculty for 2 years in Gordon College, where I held
some administrative positions as well. Served as faculty at Qaid-e-Azam University, Islamabad for 26 years. And I was chief of the hostel, okay, in this university for 6 years. Started serving FC College since its denationalization. In fact, I started serving FC College even before its denationalization as consultant on academic affairs. Served in various capacity in FC College as vice principal. I served as head and chairman of chemistry department. I served later on as principal of FC College. And now government by FC College has honored me with status of professor emeritus. Sir. Thank you, sir. You bring a definitely a wealth of experience, which I wanted to have you with us. I have the credit of serving as board member of UCH for 3 years, and then there was a long gap. And then PC USA nominated me, and I served that board. So hopefully I will say AAP BT today. Thank you so much, sir. Thank you. Thank you for your introduction. Madam Zareen Farhat. It's very brief introduction. I'm working as a consultant gynecologist and obstetrician in UCH at present and living in Lahore. Since more than 30 years, I'm working here as in OB-GYN department. Thank you for a very brief and crisp introduction. Thank you so much. Brother Azim Masih. जी मेरा नाम अजीम मसीह है और मैं वाइस चेयरमैन हूँ पाकिस्तान माइनॉरिटीज राइट्स ऑर्गेनाइजेशन का और मैं बर्मिंघम में रहता हूँ इंग्लैंड में। हाँ जी, आई एम मार्शल जॉन, आई एम अ जर्नलिस्ट, आई बीन वर्किंग इन द फील्ड सिंस 18 इयर्स, स्टार्टेड ऑफ फ्रॉम बिग टाइम्स और आज तक पाकिस्तान टुडे आई एम द डिप्टी एडिटर। Thank you. Andrew John. I am a chartered accountant and I am working currently at FC College as the chief of supply chain and the senior financial advisor. And I have been working since 2013 in the capacity of chief financial officer at FC College. Prior to that, I have had experience of working with PricewaterhouseCoopers and then I've spent some time working in Pakistan, in Lahore. And I'm based out of Lahore, so that's where I've been living. Thank you. Asim George. I'm serving as an assistant professor in a business department, teaching accounting and finance since 2013. And prior to that, I was working with RBS, Royal Bank of Scotland, in High Street, Kensington, London, for 2 years. Thank you. Thank you. Last but not the least, Achim George. I just work in a bank, financial crime. Thank you for having me, and thank you, Mr. Ma, for hosting this. Thank you, very welcome. So, thank you for all your introductions. As I mentioned in the beginning, I didn't mention that I'm based in the UK for last almost 24 years. My daytime job is with the Release International, and as head of international strategic operations, I'm responsible for 10 countries to support persecuted Christians on their behalf. But PMRO is just our passion to serve our own community back in Pakistan. So as I mentioned in the beginning, sometimes it's important to look back before we can move forward. So most of you probably heard the perspective of the current board members in our previous get-together, similar to this one. And so I would like to hear the perspective of previous board members, whether they agree with what they heard, do they have a counter-narrative,
And then we will try to focus most of our time in how we move forward. Where do we go from here, where, the situation we are in? Because we can't spend all our time just looking at what went wrong in the past, unless we plan and think that what is the way forward, we can't get anywhere. And as I mentioned in the beginning, obviously we have a very experienced journalist amongst us, Brother Ashraf John. He has some pointed questions. And Brother Azim Masih has some experience, or a lot of experience rather, in the area of running various medical establishments in the UK. So he has a lot of questions as well. But I would like any of the previous board members to start our conversation and giving their perspective on what they believe went wrong, or what can be or should be done to move forward. हाँ जी, तो कोई भी जो प्रीवियस बोर्ड मेंबर है, अगर वो इसमें हमारी रहनुमाई कर सके. मैं, मेरा ख्याल है कि रेवरेंड मजीद एबल साहब ने हाथ खड़ा किया. मैं उनको कहूंगा कि अगर वो इसमें किक स्टार्ट करें आज की मीटिंग को अपने विद देयर पर्सपेक्टिव. थैंक यू, थैंक यू वेरी मच. मैं आशर का पॉइंट अच्छी तरह समझता हूँ, तो मैं उर्दू का एक अच्छा लफ्ज बोलने लगा हूँ कि एक छोटी सी रूदाद है जो मैं आप सबको बड़े इख्तसार से बताना चाहता हूँ. ये जो UCH का बोर्ड है, ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू है. जब तक हम इस पे बात नहीं करते, हम ना इसका मुस्तकबिल, ना इसका हाल, ना कोई चीज संवार सकते हैं. तो मेरा ख्याल है 2015 से इस बोर्ड पे सर्व करना शुरू किया. उस वक्त जो हमारे मॉडरेटर थे, उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया. तो हमारा पहला दिन का तजर्बा ही बड़ा तलख था. दे मेड अस सिट देयर कि जी अच्छा आज आप आए हैं, आज आप बैठे हैं, नेक्स्ट मीटिंग में हम आपको वेलकम करेंगे, थिंग्स लाइक दैट. तो खैर थोड़ा सा इशू वहां पे रहे कि किसको, हु इज फेवरेबल, हु इज नॉट. खैर उस बोर्ड ने काम करना शुरू किया. उसके बाद एक टाइम ऐसा आया कि कुछ लोग UCH हॉस्पिटल पे कब्जा करने की गरज से अंदर आके बैठ भी गए. उन्होंने शरारतें रोज करते थे. आखिर वो भी मसला हल हो गया. लेकिन उसके बाद फिर एक स्टेज ऐसा आया कि हमारे जो चेयरमैन थे उन्होंने रिजाइन किया. तो उस वक्त जो वाइस चेयरमैन थे बिशप इरफान जमील चेयरमैन थे, तो उन्होंने रिजाइन किया. तो उनकी जगह जो वाइस चेयरमैन मिस्टर विक्टर अजराया थे वो चेयरमैन बन गए, जस्ट बाय वर्चू ऑफ बीइंग वाइस चेयरमैन, नॉट इलेक्टेड चेयरमैन. तो हमारा उस वक्त स्टैंड ये था कि जो एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होते हैं वो एग्जेक्टिव में आके वो फुल फ्लेज वोटिंग मेंबर बन जाते हैं. तो ये जो होता है, ये जो UCH के बोर्ड का होता है, ये एक्स ऑफिशियो को दिया नहीं जा सकता. खैर वो ये बातें बहस पे रह जाती हैं. आखिर ये हुआ कि मेरा नाम तो बोर्ड में से निकाल ही दिया गया फॉर रीजंस, एंड देन आई हैड टू गो टू कोर्ट टू गेट स्टे ऑर्डर. उसकी भी कुछ ऐसे यहाँ पे होता है कि ये मोस्ट पीसफुल तरीका है अपनी बात कहने का. पहले आप वैसे बोर्ड पे कहने की बात कोशिश करते हैं, फिर वहां कोई नहीं सुनता, तो देन यू हैव टू गो टू कोर्ट. तो वहां पे गए और उसका भी कुछ खातिर खा जवाब ना आया. आखिर चीफ जस्टिस ने सो मोटो नोटिस लिया. उन दिनों में चीफ जस्टिस UCH आए और उसी दिन उन्होंने 5 लोगों की एक कमेटी बना दी. उस कमेटी में मेरा भी नाम था. वो दोनों ने कहा कि मॉडरेटर साहब आप इस कमेटी में जरूर आए. और उसी महीने में जो बोर्ड के साथ सारे इश्यूज वर्कआउट करके तो माय नेम वाज रिस्टोर्ड ऑन द बोर्ड. तो मैं उस कमेटी में भी था. चीफ जस्टिस के पास जो हियरिंग हुई उन सब में हम प्रेजेंट भी थे. चीफ जस्टिस ने उस वक्त हमें कहा कि आप लोग कुछ लोगों के नाम दें जो कि स्टीयरिंग कमेटी होंगे. होता यह था कि वो चीफ जस्टिस जो उनकी ख्वाहिश बड़ी अच्छी थी, लेकिन चूंकि वो इतना ज्यादा अंदर की बातों से वाकिफ नहीं थे और जिन लोगों से वो राबता करते थे वो अपनी मर्जी की इंफॉर्मेशन उधर दे देते थे. खैर हमने 5 लोग जो थे उनको फाइनलाइज कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि ये स्टीयरिंग कमेटी होंगे. तो चीफ जस्टिस ने कहा कि जो बोर्ड है ये काम नहीं करेगा. मुझे नहीं पता कि ये डिसीजन कभी लिखा गया है. नेवर सीन में भी जमशेद साहब हमें बता सकेंगे कभी ये
इन राइटिंग डिसीजन आया था कि नहीं, लेकिन हमें कहा यह गया कि जो बोर्ड है वो काम नहीं करेगा, ये स्टीयरिंग कमेटी एम्पावर की जा रही है। और स्टीयरिंग कमेटी को कहा गया कि वो 3 महीने के अंदर एक तो वो फोरेंसिक ऑडिट कराएंगे यूसीएच का, और दूसरा ये कि 3 महीने के अंदर वो अपना कोई प्लान प्रपोजल बना के सुप्रीम कोर्ट को देंगे और सुप्रीम कोर्ट अप्रूव करेगी और फिर उसके मुताबिक हॉस्पिटल चलेगा। तो वो दिन और आज का दिन हमें वो स्टीयरिंग कमेटी, हमें तो पता नहीं कि क्या हुआ, लेकिन एक दिन हमने सुना कि बोर्ड की मीटिंग बुलाई जा रही है। बोर्ड की मीटिंग बुलाई तो जा रही है, लेकिन ना तो उसमें मुझे बुलाया गया, ना मिस्टर जमशेद रहमतुल्लाह को बुलाया गया, ना डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर को बुलाया गया। जो ओरिजिनल फॉर्मेशन थी बोर्ड की, उसमें 5 नुमाइंदे प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान के थे, 2 नुमाइंदे लाहौर डायसिस के और 2 रायवन डायसिस के, और एक एक्स ऑफिशियो जो बिशप साहब थे, एक्स ऑफिशियो लाइक 3 लोग फ्रॉम रायवन डायसिस और 6 लोग उसमें एक्स जो एट लार्ज मेंबर्स थे। तो इस नए बोर्ड में जो इन्होंने खुद ही कॉल कर लिया, मैं उनके नाम भी बताऊंगा, उन्होंने कहा कि ये लाहौर डायसिस और रायवन डायसिस के सेपरेट नहीं आएंगे, बल्कि ये मेंबर चर्च ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आएंगे। सो राइट रेवरेंड बिशप हम्फ्री पीटर्स ने वो नामों की एक लिस्ट भेज दी, जैसे उनसे कहा गया उन्होंने भेज दी। इस तरह से जो प्रेस्बिटेरियन चर्च में एक फैक्शन बनी थी, तो उस फैक्शन को इन्होंने कहा कि जी हम उनको बोर्ड पे बुलाएंगे, इसलिए हमें ना बुलाने का जवाब ये था। इस तरह प्रेस्बिटेरियन चर्च यूएसए का जो नुमाइंदा है, क्योंकि ओरिजिनली ये प्रॉपर्टी प्रेस्बिटेरियन चर्च ने खरीदी थी और फिर बोर्ड के सपोर्ट की थी काम चलाने के लिए, तो इस वजह से आज तक प्रेस्बिटेरियन चर्च की नुमाइंदगी इस बोर्ड पे है। तो उस नए सो कॉल्ड बोर्ड पे उन्होंने प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ यूएसए का नुमाइंदा भी नहीं बुलाया, हमें भी नहीं बुलाया, हम जो यहाँ पे ऑलरेडी बोर्ड पे भी थे। और हमारा एक जो पाकिस्तान में चूंकि बहुत से ग्रुप्स ऐसे हैं, तो हमारा शुरू से ही जैसे एफ सी कॉलेज है, बाकी हमारे इंस्टीट्यूशन हैं, दे ऑलवेज हैव प्रैक्टिस दिस फार्मूला के प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ यूएसए जिस शख्स को रिकग्नाइज करेगा वो हमारा लीगल मॉडरेटर होंगे। तो इसलिए एफ सी कॉलेज पे भी हमारी नुमाइंदगी है, प्रेस्बिटेरियन एजुकेशन बोर्ड है और जितने हमारे बोर्ड्स हैं, सोसाइटी फॉर कम्युनिटी डेवलपमेंट है, मेडिकल बोर्ड है, गुजरांवाला सेमिनरी है, ये सारा है। तो वहाँ पे जो नया बोर्ड बना उसको आज तक हम तो रिकग्नाइज नहीं करते, आप उनको बोर्ड कह रहे हैं तो ठीक है, लेकिन जिस दिन उन्होंने फर्स्ट मीटिंग की उस दिन लोकल जो पुलिस स्टेशन की जो रिप्रेजेंटेटिव वहां पे आया और उन्होंने उसे कहा कि आपके अगेंस्ट स्टे ऑर्डर है, आप ये मीटिंग नहीं कर सकते, तो जो एडमिनिस्ट्रेटर साहब हैं वो सेक्रेटरी भी होते हैं बोर्ड के, इमरान टाइटस साहब, उन्होंने पुलिस को ये स्टेटमेंट दिया जी ठीक है स्टे ऑर्डर है तो आज हम मीटिंग नहीं करेंगे। और उस दिन की रिपोर्ट लिख के तो पुलिस ने हमें दी हुई है, वो कोर्ट में भी हमने लगाई हुई है। सो वो मीटिंग एक टेक्निकली उस दिन हुई ही नहीं है, सेक्रेटरी वो सिटिंग विद अस इन द ऑफिस और अंदर पता नहीं कहाँ पे वो बैठ के तो उन्हें कह दिया जी मीटिंग हो गई है। तो ये जो बात है, फिर उस मीटिंग में जो चेयरमैन बने उनकी इंटेग्रिटी भी पता चलती है कि वो कितने क्रिस्टल क्लियर हैं अपने क्लेम्स में, कि जो मीटिंग ही नहीं हुई उसके चेयरमैन बनना। और फिर इस बोर्ड की आज तक सिर्फ 2 मीटिंग का हमने सुना है, पहली मीटिंग जिसमें दरअसल मीटिंग हुई ही नहीं थी, तो उसमें भी उन्होंने उसके मिनट्स बना के तो शौकत खानम का जो सेंटर है वो उनको दे दिया, वो डायग्नोस्टिक सेंटर और साथ ही एक आपरा फार्मेसी का कॉन्टेक्ट इन्होंने साइन ऑफ करके तो उन लोगों को वो प्रॉपर्टी दे दी। दूसरी बोर्ड मीटिंग का हमने सुना जो ये 16 तारीख को होना थी, तो जो बाकी का हॉस्पिटल बचा हुआ था इस बोर्ड ने वो बाकी का भी 33 ईयर्स के लिए दे देना था और फिर इस बोर्ड का काम पूरा हो जाना था। तो इसलिए दिस वॉज द टाइम के हम इसको रेजिस्ट करते और हमने किया भी। और आप सब मेरे ख्याल है जो वेल विशर्स हैं यूसीएच के अराउंड द वर्ल्ड, दे टुक अ स्टैंड ऑन इट और आखिरकार सबकी दुआएं सुनी गई और वो जो मंसूबा था वो पाया तकमील को नहीं पहुंच सका, उनको वो मीटिंग कैंसिल करना पड़ी। और जो हेड ऑफ चर्च ऑफ पाकिस्तान है, मैं प्रेस्बिटेरियन चर्च की तरफ से, सबका इसके ऊपर ये स्टैंड था कि इस तरह का कोई चीज जो है वो पास नहीं होनी चाहिए।
जी बहुत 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 शुक्रिया मजीद एबल सर, आपके ओपनिंग रिमार्क्स जो हैं बड़े अच्छे हैं, तो मैं समझता हूँ कि इस पर डिटेल गुफ्तगू के लिए आपके पास और भी इसके बाद भी मौका होगा। हमें मैं देख रहा हूँ डॉक्टर डेविड साहब ने, पीटर डेविड ने या शमीम डेविड ने, उन्होंने ज्वाइन हमें किया, हम उनको वेलकम करते हैं अपने आज के इस सिटिंग में। तो मैं चाहूँगा कि और कोई बोर्ड मेंबर अगर इस मौके पे, कीप इट ब्रीफ, इसको थोड़ा मुख्तसर रखें, बहुत लंबी अगर आप बात करेंगे तो वो बहुत सारे लोग जो है ना और वो रह जाएंगे, तो ये आपके एक तरह से ओपनिंग रिमार्क हैं, इनको कोशिश करें कि 3 मिनट के अंदर अंदर ख़त्म करें ताकि फिर उसके बाद गुफ्तगू का मजीद का मौका मिल सके। प्रोफेसर डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर बात करना चाहते हैं। थैंक यू सो मच। मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा, कहानी तो बहुत लंबी है लेकिन कोशिश करूंगा कि जैसे आपने कहा कि कम से कम जो गुजारशात हैं उनके मैंने दो पार्ट्स गुजारशात के दो पार्ट्स बनाए हैं कि मेजर रीजन फॉर फॉल डाउन, उनको लंबा नहीं बताने की जरूरत। उसमें मेरे ख्याल के मुताबिक इट इज द आउटडेटेड कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारी जड़ है, और फिर उसमें जब तक चेंज नहीं लाएंगे तो आगे बोर्ड भी नहीं बदल सकता, अब नहीं बदला आज तक। सो आउटडेटेड कॉन्स्टिट्यूशन, लीडरशिप विद वेस्टेड इंटरेस्ट, आई डोंट हैव टू कमेंट, नो मेरिट जो चलता रहे, हम अंदर के लोग हैं, लैक ऑफ जस्टिस, कोई चीज दें उन्हें ढूंढ डांट के, करप्शन, आगे नो कॉन्सिक्वेंसेस, नो पनिशमेंट फॉर इवन डॉक्यूमेंटेड ओके ऑफेंसेस क्राइम्स। पार्ट टू जो है सेल्फ एक्सपीरियंस स्टोरीज हैं। UCH हैज बीन एंड इज स्टिल रनिंग विदाउट वेल क्वालिफाइड एंड एक्सपीरियंस्ड एंड डेडिकेटेड एडमिनिस्ट्रेशन। सर आई मीन इट, इट इज लाइक दिस ओके। और बोर्ड को पता भी है और वो कुछ शायद बोलते भी हैं, मैंने तो बोलता रहा हूं बिल्कुल, मेरे जो कोलीग्स हैं वो बिल्कुल। और दूसरा जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन की बात है, मैंने बहुत अर्ली कोशिश करता रहूं और उठाता रहूं, डॉक्टर साहब कमेटी बन गई है, कमेटी कहाँ रही, बहर हम भी सारे मसरूफ हैं। ऑडिट रिपोर्ट 2107, यहाँ पे जो बोर्ड मेंबर बैठे हैं मेरे पादरी मजीद एबल साहब, तो उसके लिए मैं इतना जोर लगाया कि जी अब हमें भी दें, तो अब ये उसमें कसर है ये, और मुझे बोर्ड से फारग कर दिया। तो वो ऑडिट रिपोर्ट, क्योंकि मैंने उन्हें कहा था कि मैं तो ऑडिट को नहीं जानता लेकिन मैं FC कॉलेज के जो लोग हैं ऑडिट वाले उनको कहूँगा ये पढ़ें, क्योंकि मुझे तो अंदर भी पता था अकाउंट्स में क्या हो रहा है। फिर यह है कि एक सर्च कमेटी बनाई गई, क्योंकि मैंने शोर मचाया था कि ये जो इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर हैं ये तो होते ही नहीं, ये कहीं और नौकरी कर रहे हैं, इमरान टाइटस की बात कर रहे हैं, और ये थी वो उधर से भी तनख्वाह और वक्त को देते हैं, तो एडमिनिस्ट्रेटर जो थे वो किसी और जगह काम करते थे, आई स्पेशलिस्ट जो थे, उन दोनों का मैंने बोर्ड में शोर मचाया और ये पास हुआ कि जी सर्च कमेटी बनाई जाए और इनकी रिप्लेसमेंट के लिए, और फौरन उन्होंने इस्तीफे वगैरह उधर दिए, इधर उधर दे के, तो वो वैसे के वैसे, और नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग में कहा गया जी इन्होंने इस्तीफा दे दिया, गिव फुल टाइम। भारत ये सर्च कमेटी में मैं तो था, उसकी मीटिंग भी नहीं हुई, एब्सोल्यूट होती होंगी लेकिन ये सर्च कमेटी का आदमी बाहर बैठा जिसने करना था। डॉक्यूमेंटेड 73,000 per month इनकम इज मिसिंग फ्रॉम USA डायलिसिस हेड ऑफ अकाउंट, ये यूनिट एक खोला गया था और उसमें कॉन्स्टेंटली करप्शन हो रही थी। ये फैक्ट्स एंड फिगर आई रिपोर्टेड इन माई डेटा डेटेड 19 अगस्त 2017 में, और फिर इसके पीछे सर मैं लगा भी दूंगा।
नहीं पकड़ाई दिया कोई और मैं तिष्णा आपके सामने बैठा। खुदा का खौफ करे जो नो भी कि अगर वो डॉक्यूमेंटेड चीज को भी नहीं हटाएंगे, पंजाब गवर्नमेंट ने पैसे दिए, किसी और ने दिए, हमने पैसे दिए, why can't I see the accounts? Not a board member. डरते हैं। ओके सोल्यूशन दी वे फॉरवर्ड प्लीज, दिस इज दी वे आई फाइंड इट। अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन नंबर वन, सेट अप द न्यू बोर्ड। ये कॉन्स्टिट्यूशन बदलेगी तो नया बोर्ड बनेगा। चेंज एडमिनिस्ट्रेशन एंड लेट देम ब्रिंग रेस्ट ऑफ चेंजेस। अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन ले आए जहां से भी लानी है, चाहे यूके से लाए तो, चाहे अमेरिका से, चाहे पाकिस्तान से। और एक बहुत बड़ी मेरी डिमांड है, दिस प्लेटफॉर्म फॉरेंसिक ऑडिट। पता लग जाएगा आपको कि हु इज वेयर, कौन कौन से इस सारे धंधे में, आई एम यूजिंग दिस वर्ड, सारे धंधे में शामिल। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी टाइम। थैंक यू। मैं एक सिर्फ कमेंट के साथ, उसके बाद मैं चाहूँगा कि आशर जॉन और अजीम जो हैं इस हवाले से जो है ना इस अपना पॉइंट रेज करें या क्वेश्चन करें। मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ, मैं बड़ी देर से चूंकि मुल्क से बाहर हूँ तो मुझे पता है कहाँ पे, मैंने खुद वहाँ पे एक छोटा सा ऑपरेशन मेरा हुआ था UCH में, तो उसकी लोकेशन मैं बड़ी तरह जानता हूँ, लाहौर से मेरा भी तल्लक है। तो वहाँ पे अगर हस्पताल तो बड़ी दूर की बात, जो लोकेशन है उसकी, वहाँ पे एक अच्छा क्लिनिक कोई डॉक्टर चला ले तो मेरा ख्याल 2-4 साल में वो मिलियनर हो जाएगा। बिल्कुल। और हमारे पास इतनी प्राइम जगह है, किराया भी नहीं देना पड़ता, अपनी जगह है, और वो खसारे में जा रही है और वो हस्पताल हमसे चल नहीं पा रहा। तो मेरी जो है ना महदूद सी जो सोच है उसमें मेरे लिए मुमकिन नहीं है इसको कॉम्प्रीहेंड करना या समझना इसको। तो लेकिन ओवर टू यू ब्रदर आशर जॉन और भाई अजीम, आप जो भी सवाल पूछना चाहें जिस भी बोर्ड मेंबर से या जेनेरिक कोई सबसे सवाल पूछना चाहें, आपके लिए मौका। I'll give lead to आशर भाई। हाँ जी, अच्छा ऐसा है कि वी ऑल नो कि UCH के अंदर मसाइल क्या है, मेरे ख्याल में हम सबको पता है ओवर द पास्ट फ्यू डेज और उससे पहले भी सारा साल से सबको ये इस चीज का इल्म है कि वहां पे बहुत ज्यादा मसाइल है, बात भी इस पे बहुत ज्यादा होती रही है। मेरे ख्याल में व्हाट वी नीड टू फोकस इज के इन मसाइल का हल क्या है। लेट्स कम टू दैट। बोर्ड के ऊपर इस टाइम पे एक हेजमनी है, देयर इज अ सर्टेन ग्रुप जो कि अपनी मनमानी करता आ रहा है। सो पहली तो चीज ये है कि उस चीज के ऊपर बात कर ली जाए कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, कैसे आप उस पोजीशन में आएंगे कि जहां पे आप इन रिफॉर्म्स को ला सके। सो उस पे इफ पर्सन कैन कम अप विद अ सजेशन, सो वी कैन बिगिन विद दैट। आई थिंक शुड बी लुक इट फ्रॉम अ लीगल पर्सपेक्टिव, कि इसको लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो आई थिंक अंकल जमशेद रहमतुल्ला जो बोर्ड में भी रह चुके हुए हैं और वो हमारे लिए इस पर लाइट डाले हैं। फिर मेरे ख्याल से डॉक्टर ज़ीनी फरहत भी एज एन एम्प्लॉई ऑफ द हॉस्पिटल थोड़ा सा उस पर अगर हमारे लिए कमेंट कर सकें तो आई थिंक दैट माइट हेल्प, अगर आप अग्री करते हैं मिस्टर जॉन। डेफिनेटली जी, डेफिनेटली जमशेद रहमतुल्ला साहब से शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये मैं इस मीटिंग में शामिल हूँ मगर बिशप आजाद आशर को मैं मिस कर रहा हूँ क्योंकि उनका बड़ा कंसर्न रहा है और उनके काफी एफर्ट्स रहे हैं, मगर आई डोंट नो किस वजह से आप इसमें शरीक नहीं हो सके। अगर वो भी होते तो वो काफी कंट्रीब्यूट कर सकते थे। मगर ये पिछली कौनसी है मीटिंग, ये भी मैंने देखी, रिकॉर्ड कौन सी है, उसमें मैंने कमेंट्स भी लोगों के सुने और उनकी एक जो कहा कि कोई चर्च जौन सा है, कोई चर्च इसमें कोई और चर्च जौन सा है वो सपोर्ट नहीं करता, प्रेट नहीं करता, हेल्प नहीं करता UCH के लिए। तो चूंकि बिशप आजाद का मैं अटॉर्नी भी हूँ, उससे मेरा अक्सर रापता भी रहता है, UCH के इश्यूज को भी हम डिस्कस कर लेते हैं, तो मैंने देखा कि पता चला कि इनका ये कहना कि वो हेल्प नहीं करते, कोई और चर्च हेल्प नहीं करता, वो रेवन डाइसिस के बिशप हैं। और उन्होंने जब इन्होंने कहा कि भाई हमारे पास पैसा कोई नहीं, हमें कोई हेल्प चाहिए,
तो इट इज मेरी पर्सनल नॉलेज है, मेरे इल्म में है कि उन्होंने उनके कहने पे 30 लाख जौन सा है दिया, कि ये जब तक आपकी जरूरत, आपको जरूरत है, जब ये पूरी हो जाएगी जब आप, तो आप मुझे वापस कर सकते हैं। मगर आज तक सिर्फ इन्होंने 15 लाख जौन सा वापस किया, 15 लाख अभी तक इन्होंने वो विश्व प्रसाद को वापस नहीं किया। और ये कहना कि और कोई चर्च हेल्प नहीं करता, ये मैं समझता हूँ कि बात चौंसी है, दुरुस्त नहीं है। दूसरी बात इनका ये कहना कि कुछ लोग थे जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कमिटमेंट की थी कि वो सर्टन अमाउंट देंगे। मैं भी सुप्रीम कोर्ट के बीच में चीफ जस्टिस साहब जिस कोर्ट को हेड कर रहे थे, आई वॉज ऑल्सो प्रेजेंट देयर, और मैंने, मेरे सामने डॉक्टर पीटर डेविड जॉनसन हैं, उन्होंने 1 करोड़ प्याज जॉनसन है वो ऑफर किया कि मैं यूसीएच के लिए करूंगा। बिशप आजाद मार्शल ने 10 लाख रुपया किए कि मैं ऑफर करूंगा। मगर उनकी एक, वो आज भी उस चीज पे जॉनसन है वो बैकआउट नहीं किया, जो कि इन्होंने अपनी पिछली मीटिंग जॉनसन है वो मैंने सुनी, उसमें वो कहते हैं कि जी वो बैकआउट कर गए, उन्होंने अपनी प्रॉमिस को पूरा नहीं किया। उनकी एक कंडीशन थी कि फोरेंसिक ऑडिट जॉनसन है वो बहुत जरूरी है, और मैंने देखा है कि लोग हर चीज के लिए मदद करने को तैयार हैं, मगर वो ये सेटिस्फाई होना चाहते हैं कि जो हम देंगे वो सही जगह इस्तेमाल होगा। तो इस चीज के लिए, मगर ये आई, मुझे नहीं पता कि ये क्यों अवॉइड कर रहे थे। हालांकि अगर जो लोग इतनी हेल्प करना चाहते हैं, अगर वो कहते हैं कि ऑडिट हो जाए तो उसमें क्या हर्ज है, मगर इन्होंने इस चीज को अवॉइड किया। और दूसरी बात यह है कि ये भी छोटी सी बात मैं बताना चाहता हूँ कि बिशप आजाद मार्शल ने नर्सिस के लिए प्रोवाइड की, उन्होंने राशन बैग भी किए, बेशक एक इंडिविजुअल जो सब वो नहीं करना चाहता, मगर ये मेरे नॉलेज में और ये उनकी बयान है वो गलत है। दूसरी बात मैं कहूंगा कि ये जो जिस बेसिस के ऊपर किसी को इन्वॉल्व कर रहे हैं, ये कुछ अरसा पहले मैं था उस मीटिंग में, डॉक्टर क्रिस्टी मनीर थे, डॉक्टर मजीद एबल थे, हमने इसको पोज किया कि भाई ये तरीका कार दुरुस्त नहीं है, अगर आप इस तरीके से करेंगे, इस तरह की कोई आप इंटेंशंस हैं, बकायदा उन्होंने कोई एक किस्म का एग्रीमेंट टाइप भी बना लिया हुआ था, इसका मतलब ये होगा कि हम यूसीएच जॉनसन है वो हमारे हाथ से निकल जाएगा। उस वक्त तो उन्होंने इस चीज को डिले कर दिया, अब उसी चीज जॉनसन है वो फिर से रिपीट करने लगे हैं, जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है। और कानून बिल्कुल क्लियर है कि पोजेशन जॉनसी है वो 99th ऑफ ओनरशिप होती है। पोजेशन एक बहुत बड़ी बात होती है, जो किराएदार है उसके, जब एक किराएदार रखते हैं उसके बड़े हक होते हैं, और एक लाइसेंसी जॉनसन होता है उसके सामने लाइसेंसी के उतने हक नहीं होते। इनसे तो यूसीएच वालों से तो लाइसेंसी को हॉस्पिटल के प्रीमिसेस में से निकालना मुश्किल था, अगर सुप्रीम कोर्ट हेल्प ना करती तो। इस तरह के लोगों को जिनकी इन्वेस्टमेंट करवाएंगे, जिनको इन्वॉल्व करेंगे, उनको कैसे ये कल को फारिग कर सकते हैं, विच मींस कि इट इज पॉइंट। अच्छा प्लीज, ये कहते हैं कि सेल डीड जॉनसी यहाँ कोई नहीं हो रही, कोई हम मानते हैं कि सेल डीड नहीं कर, मगर सेल डीड में जो सारे एक्ट कर रहे हैं वो एक किस्म का हाथ से आप सरेंडर कर रहे हैं यूसीएच को। अच्छा जमशेद साहब, इसमें बताए ना, इसमें ये बताइए कि वे फॉरवर्ड क्या है, ये सब चीजें पता है, वी नो के बोर्ड के जो अफेयर्स हैं, दे आर नॉट बीइंग रन ट्रांसपेरेंटली, व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, व्हाट इज द लीगल वे फॉरवर्ड। ये तो हमें इसको डेफिनेटली, एक पब्लिक इंटरेस्ट है ये, इसमें कोई शख्स भी जॉन सा है वो लिटिगेशन भी जा सकता है, हमें हर फोरम पे जाके इसको प्रोटेस्ट करना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज ये बाज आने वाले नहीं है, यानी कि हमें हर एफर्ट जॉन से है वो करने होंगे, फिर जाके ये बच सकता है, नहीं तो ये इसका बचना। जैसा मुझे इसमें, मुझे यहाँ पे एक बात बताइए कि पादरी मजीद ने तो जाके ही मूव द कोर्ट जब उनका नाम वहां से रिमूव हुआ, जब मेथोडिस्ट चर्च की उन्होंने सीट खत्म की बिशप आजाद को भी उस बोर्ड में से निकाल दिया, व्हाई डिडंट बिशप आजाद गो एंड चैलेंज दिस इन द कोर्ट। हाँ ये नहीं है, डेफिनेटली उनका राइट बनता है, मगर जिस पोजिशन में है उसके बीच में कई दफा लोग लिटिगेशन में इन्वॉल्व होना जरा ग्रेस करते हैं, मगर डेफिनेटली ये राइट बनता है, यानी कि मैं अपना वोट पे रहा हूँ और लास्ट मीटिंग के बीच में राइट है कि जो लास्ट मीटिंग होती है जिसमें नए चुने जाते हैं,
प्राणों को बुलाना जरूरी होता है, मगर मुझे नोटिस नहीं उन्होंने दिया कि भाई ये मीटिंग हो रही है और आप इसकी मीटिंग अटेंड करनी है। इसमें भी एक मेलोरिटी है वो जाहिर होती है। मैं समझता हूँ कि हमें हर फोरम पे जाना चाहिए और हमें इस चीज को रोकना चाहिए, क्योंकि एक दफा अगर यूसीएच चला गया तो फिर हमारे हाथ में वापस नहीं आएगा। और हमारे पास अगर हम जिस तरह अगर हम डेविड है अगर हम देखें अगर हम करने को तैयार होंगे चले अगर लेट्स गो बैक टू 2018 सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इंटरवीन किया, सारी ये चीज हुई, तो इस प्रोसेस को जब आपको इतने अच्छे से पता है कि बोर्ड जो है इट इज नॉट बीइंग रन प्रॉपर्ली और एक सर्टन ग्रुप है जो कि सारी चीज को कर रहा है, तो फिर देखे If good men do nothing, evil prevails. तो सिर्फ पादरी मजीद ही ने क्यों इस चीज पर स्टैंड लिया? बिशप आजाद शुड हैव इंटरवीन, डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर साहब का भी नाम उन्होंने उसमें बोर्ड में से रिमूव किया। जितनी ज्यादा ऑपोजिशन होती तो शायद बात आज यहाँ तक ना पहुंचती एंड वी वुड हैव बिकम द रेजोल्यूशन दिस इशू का पहले ही। तो आप आगे डू यू प्लान और बिशप आजाद प्लान या कोई और जो लोग हैं, क्या वो इस चीज पे आ रहे हैं कि इस मसले को कोर्ट में लेके जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट को इन्वोक करेंगे कि भाई आए ये देखें ये मसला आपने आगे दोबारा बिगाड़ की तरफ जा रहा है, तो इज देयर एनी प्लान इस रिगार्ड में? मेरे ख्याल अभी हमारी इस इशू पर मीटिंग तो नहीं हुई। मैं समझता हूँ कि हमें जरूर करना चाहिए यूसीएच को बचाने के लिए। और जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है, बिशप आजाद ने एक लेटर भी लिखा मिस्टर टाइटस को, इज एडमिनिस्ट्रेटर और एट द सेम टाइम सेक्रेटरी, और उनको ये सारी ऑब्जेक्शंस भी रेज की है। मगर ये लेटर जोन सी है 22 नवंबर 2018 की लेटर लिखी हुई है और आज तक उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। ये भी मैं समझता हूँ उनकी मेलोफाइटीज है कि एटलीस्ट अगर वो उनकी नियत ठीक है तो उनको डेफिनेटली इसका एटलीस्ट जवाब तो देना चाहिए था, वो उन्होंने आज तक नहीं। इस पे हम डेफिनेटली एक सीरियस कौनसा है हमारी होगी और हमें करना चाहिए। और मैं जो चीज ऐड करना चाहता हूँ वो ये है कि पिछली भी मैंने ये जॉन्सी है मीटिंग जॉन्सी है मैंने ये सुनी, और इसमें वो जिस मीटिंग में भी होता है वो यही शो करते हैं कि इतना यूटिलिटी बिल्स हमने देने हैं, इतना हमने सैलरीज देनी है, हमारे लिए बड़ी मुश्किल बनी हुई है ये, अगर हम शौकत खानम ना बनने देते तो हमारे लिए सैलरीज पे करनी मुश्किल थी, इस तरह की क्लेरिफिकेशन देने की करते हैं। मगर आज तक उन्होंने इस चीज को डेमोंस्ट्रेट करने की नहीं कोशिश की, ये बताने की कोशिश नहीं की कि यूसीएच चौथा है वो उन्होंने ये है इसको इम्प्रूव करने के लिए। मुझे याद है काफी साल पहले मैंने एक सजेशन इनको दी थी कि हमारे पाकिस्तान में दे आर लीडिंग डॉक्टर्स, और इस तरह के डॉक्टर्स हैं जो डिफरेंट जगहों पे 2-3 घंटे एक जगह पे जाके बैठते हैं, 2-3 घंटे कोई डॉक्टर्स हॉस्पिटल बैठ रहा है, कोई फलानी हॉस्पिटल बैठ रहा है, और वो कम से कम 2-3 जगहों पे वो एक दिन में बैठते हैं। मेरी इनको सजेशन थी कि इन लीडिंग डॉक्टर्स को हम अप्रोच करते हैं, इनको कहते हैं कि आप हमारी जो सी प्रीमिसेस है, हमारा हॉस्पिटल है, इधर भी आप आके मरीजों को देखा करें। और मैं समझता हूँ कि पूरे पंजाब में इससे अच्छी जो यूसीएच के पास साइट है खुदा की तरफ से इससे अच्छी साइट हो नहीं सकती। सोल्यूशंस अभी हम लेट्स स्टार्ट विद कि हम क्या इस चीज के ऊपर आप कोई लीगल एक्शन करने वाले हैं, इज देयर एनी प्लान इमिनेंट, कब आपकी मीटिंग हो रही है इस चीज पे, कब आप ये हम आपस में मीटिंग करेंगे तो डेफिनेटली हम यूसीएच को बचाने के लिए जो भी पॉसिबिलिटीज हैं वो हम अटेम्प्ट करेंगे। चले अच्छा, वो हमारे साथ इस पैनल में एंड्रू जॉन है, इज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, इसी तरह से आकम जॉर्ज हैं, आसिम विलियम है, दीज आर यंग प्रोफेशनल्स जो कि समझते हैं चीजों को, अंडरस्टैंड फाइनेंसेस। तो आई वुड लाइक जरा एंड्रू से अगर पूछा जाए कि उनके ख्याल में क्या मॉडल हो सकता है यूसीएच के लिए टू मेक इट फाइनेंशियली वायबल। एंड्रू ऐसा है कि मैं अभी यही कह रहा था कि हमारे पास एक आप हैं, यू हैव अ फाइनेंशियल बैकग्राउंड, यू आर अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, इसी तरह आकिम हैं, आसिम विलियम हैं, बिजनेस की बैकग्राउंड्स हैं आपकी, यू अंडरस्टैंड फाइनेंसेस, व्हाट इज योर सजेशन, क्या किया जाए आपके ख्याल में, कौन सा बिजनेस मॉडल जो है यूसीएच को, देखें यू ऑल अंडरस्टैंड चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक बात है, हालात भी हमारे सामने है, कोई ऐसा वायबल बिजनेस सोल्यूशन है कि हम यूसीएच को दोबारा अपने पांव पे खड़ा कर सकें, व्हाट डू यू थिंक? मेरे ख्याल में मैं आंसर करूं पहले, मैं पहले आंसर करता हूं।
बेसिकली मेरे ख्याल में तो ये है कि जो बात फोरेंसिक ऑडिट की चल रही है, जब तक हमें एग्जैक्ट करंट पोजीशन नहीं क्लियर होगी उस वक्त तक हम इसको आगे मेरे ख्याल में लेके नहीं जा सकते, क्योंकि जब तक आपको ये नहीं पता कि आपकी करंटली क्या एसेट्स हैं, क्या लायबिलिटी आपके पास, क्या करंट रनिंग आपको चाहिए, उस वक्त तक आपको ट्रू पिक्चर ही नहीं पता, कम अज कम फ्रॉम अ फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू। तो एक बिजनेस प्लान बनाने के लिए जब बेसिक्स ही क्लियर नहीं है, तो हाउ कैन वन डिवाइस द वे फॉरवर्ड। तो ठीक है फिर ना। हाँ जी, तो जब ये सारी पोजीशन क्लियर हो, मुझे ये पता चले कि करंटली हम वेयर वी स्टैंड नाउ, उसके बाद फिर हमें देखना पड़ेगा कि कितनी इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है, कितने फंड्स रिक्वायर्ड हैं, कितनी इनिशियल कैपिटल इंजेक्शन चाहिए, यानी शुरू में कितने पैसे चाहिए इसको, इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को चेंज करने के लिए, इसमें ह्यूमन रिसोर्स जो आपके एम्प्लॉयज हैं, कितने एम्प्लॉयज हमें किस किस कैटेगरी के इंक्लूड करने चाहिए। उसके बाद फिर नेक्स्ट चीज ये होती है कि वो पैसे कहाँ से अरेंज किए जाए। तो उसके फिर डिफरेंट तरीके हो सकते हैं, क्या डोनेशन से अरेंज किए जाए, क्या कोई इस तरह की बिजनेस पार्टनरशिप्स की जाए, और फिर बिजनेस पार्टनरशिप्स की जाए तो किन इदारों के साथ की जाए, क्या क्रिश्चियन इदारों के साथ की जाए, क्या हम सेक्युलर इदारों के साथ इसको करें। और फिर उसके बाद ये भी देखना पड़ेगा कि इनिशियली कितने पैसे चाहिए, और फिर ऑन गोइंग एक सर्टन टेन्योर तक हमें कितने पैसे मजीद इंजेक्ट करने पड़ेंगे उस मौके तक, जब तक कि ये सेल्फ सस्टेनेबल ना हो जाए, जब तक कि इसका बिजनेस इस मुकाम तक ना पहुंच जाए कि अब ये खुद से अपने पाँव पे खड़ा हो गया, अब खुद से इतनी इनकम जनरेट कर रहा है कि ये खुद ही से अब इसको मजीद फंडिंग की जरूरत नहीं है। तो अगर हम एफसी कॉलेज के मॉडल को भी देखें, तो वहां पे हमने यही मॉडल फॉलो किया कि शुरू में हमें जब ये दिया गया तो शुरू में हमें डोनेशन मिली, लेकिन क्योंकि हमारे पास एक क्लियर कट बोर्ड और रिस्पॉन्सिबिलिटीज और वो सारा मामला क्लियर था, तो हमें इसीलिए पता था कि इतनी देर तक हमें डोनेशन आई, और अब हमारी डोनेशन उतनी नहीं है जितनी हमें शुरू में मिली, लेकिन अब खुदा का शुक्र है कि हम अपने पाँव पे खड़े हो गए। तो मेरे ख्याल से ये बेस्ट मॉडल है, और ये ओनली मॉडल है आई थिंक फॉर रिवाइविंग एनी इंस्टीट्यूशन जो के फाइनेंशियल ट्रबल। ठीक है, अच्छा आकम, इसमें आप कुछ ऐड करेंगे? हाउ डू वी गो ऑन, आप फाइनेंशियल क्राइम डील पे हैं, तो क्या हल होना चाहिए इसका, कैसे फोरेंसिक ऑडिट होगा ये सारी चीज? सर गवर्नेंस इज द बॉटम लाइन, जब तक आपका बॉटम लाइन कंप्लायंस आपकी सेटअप नहीं है, आपको ऑडिटर्स, जब आपको पता है कि इतने पुराने रिलेशनशिप्स हैं एक ऑडिटर के साथ, और उसी ऑडिटर को मैं लेके आऊंगा, उसको भी पता है ये बंदा मुझे बिजनेस देगा, और मैं फिर उसके मुताबिक ऑडिट रिपोर्ट्स भी बांध सकती हैं, आपका ये एक बहुत बड़ा रिस्क है। दूसरा ये है कि इन हाउस आपकी एजेंसी है ना, एक इट इन सेल्फ एक आपको कल्चर चेंज करना है वहां पे, यूसीएच का जस्ट अब स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट यूसीएच, उसमें फाइनेंशियल क्राइम की बेसिक वजह ये होती है कि जहां पे कल्चर खराब होगा जी, वहां पे करप्शन होगी, करप्शन होगी, वो छोटी छोटी करप्शन से शुरू होता है काम, और जैसे जैसे हाथ खुलता जाएगा बंदे का, वो काम बढ़ाते जाएंगे। तो वो यही है कि एज लॉन्ग एज आपके पास एक कंप्लायंस पॉलिसी आ जाए, आप कल्चर एक अच्छा सेट कर लें, तो ऊपर से फिर लीडरशिप अच्छी होगी, आहिस्ता आहिस्ता फिर देखेंगे कि दे हैव टू इम्प्लीमेंट दीज थिंग्स, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन अगेन अकाउंटेबिलिटी इज द मेन बॉटम लाइन। और फाइनेंशियल क्राइम में यही है कि यू हैव टू पुट इन चेक्स इन प्लेस, आपको उसके लिए appropriate tools अपने रखने पड़ेंगे, appropriate professionals रखने पड़ेंगे in house, जो लोगों को check करें, क्या HR नहीं है उधर, HR screening नहीं कर रही अपनी employees की कि कौन आ रहा है, कौन इधर काम करेगा, उसका previous record क्या है, और same बात है वो आपके board of directors को भी apply होनी चाहिए, यहाँ तक कि सिर्फ doctors ही नहीं, आपके employees ही नहीं, आपकी board को भी apply होनी चाहिए कि उनके लिए adverse media screening होनी चाहिए कि देखिए इनके past record में कोई ऊंच नीच है तो उसको कोई चैलेंज करने वाला हो। लेकिन अगेन एक वो ये है कि कैश 22 है कि आप एक चीज ठीक करेंगे तो फिर दूसरी चीज को भी ठीक करने की जरूरत है, तो देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स अप इन द एयर, बट आई थिंक वी हैव गॉट बेटर एक्सपर्ट्स इन यू नो हाउ टू मैनेज दीज थिंग्स, बट दिस इज माय ओपिनियन। थैंक यू। अच्छा असम, आप इसमें चैट कर रहे हैं? कैन आई हैव 5 मिनट? जी जी, कैन आई हैव 5 मिनट? जी जी जी, मैं कहना चाह रहा था कि जरीन फरहत, डॉक्टर जरीन फरहत हमारे साथ मौजूद हैं, तो एज एन एम्प्लॉय इनसे भी पूछ ले कि ख्याल में वे फॉरवर्ड क्या है। मुझे पता है मिसेस शमीम डेविड भी बात करना चाह रही हैं, लेकिन हम आते हैं आपकी तरफ। आप करंट एम्प्लॉय हैं डॉक्टर जरीन, तो आप हमें थोड़ा सा गाइड करेंगे आपके ख्याल में क्या वे फॉरवर्ड हो सकता है, कैसे
इस हॉस्पिटल को हम दोबारा फंक्शनल कर सकते हैं अच्छे तरीके से। प्लीज जी, मेरे ख्याल यही है कि इस वक्त जो कंडीशन है इसको मैं नॉन फंक्शनल ही कहूंगी, क्योंकि फंक्शन तो कर नहीं रहा। मैं तो जबरदस्ती आके लोगों को इकट्ठा करके थोड़ा बहुत कामयाब कर रही हूँ, अदरवाइज इसको फंक्शनल नहीं कहते जिस तरीके से ये चल रहा है। और मेरे ख्याल में किसी भी इंस्टीट्यूट को चलाने के लिए लीडरशिप का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आपका लीडर ठीक है तो सब कुछ ठीक चलेगा, लेकिन प्रेजेंट बोर्ड मेंबर्स जो ये 5 साल से चल रहे हैं, इन्होंने कभी कोशिश ही नहीं की कि अस्पताल चले। 5-6 साल पहले कम से कम यहाँ 20 से 25 डॉक्टर्स हुआ करते थे, आज सिर्फ एक डॉक्टर है, वही आपका मेडिकल डायरेक्टर है, वही आपका आई स्पेशलिस्ट एंड दैट्स इट। कोई जूनियर डॉक्टर नहीं है, कोई सीनियर डॉक्टर नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उसके बगैर कैसे हॉस्पिटल चलेगा। मेरे ख्याल में इस वाली बोर्ड का जो मोटो है वो ये है कि किसी के साथ डील कर लें। वो तो ढूंढ रहे हैं इन्वेस्टर्स, वो तो हॉस्पिटल चलाने की बात ही नहीं करते। और जितने लोग बात करते थे, जैसे डॉक्टर क्रिस्टी हैं, मिस्टर जमशेद रहमान हैं, डॉक्टर मुजीद एबल हैं, इन सारों को इन्होंने एक साइड पे कर दिया कि ये हमारे डील में इंटरफेयर ना करें। मेरे ख्याल में एक सजेशन ये है कि जितने लोगों को इनको साइड पे किया है, दे कैन रिट, और हॉस्पिटल एम्प्लॉइज सारे आपके साथ होंगे, इसकी गारंटी मैं देती हूँ। और बोर्ड को चेंज करें, जब तक वहां चेंज नहीं आएगा आगे कुछ चेंज नहीं होना। दूसरी बात यह है कि मैं सबका बहुत काम करती हूँ, लेकिन हमारे चेयरमैन साहब ने खुद कहा कि इस पार्टी में सुराख बहुत ज्यादा हैं। तो अगर बहुत ज्यादा सुराख हैं, वो उन सुराखों को बंद नहीं कर सकते, तो बाल्टी किसी और को दें, कोई और सुराख बंद कर देगा और वो बाल्टी में पानी भी भर लेंगे हम। यही बात हमने शुरू में मेरा जमशेद साहब से यही था कि किस तरीके से बोर्ड को इस वाले को करंट जो बोर्ड है उसको डिसलॉज कर सकते हैं एंड यू कैन ब्रिंग फॉरवर्ड न्यू लीडरशिप। और फिर एक और बात, मिस्टर जमशेद रहमतुल्ला कह रहे थे कि बोर्ड में ये कहते हैं हमने बिल्स देनी है, सैलरीज देनी है, यहाँ पे एम्प्लॉयज की सैलरीज तकरीबन 1 साल से कोई नहीं मिल रही। आधी एक सैलरी ये क्रिसमस से पहले और एक आध सैलरी ये ईस्टर से पहले कुछ लोगों को देते हैं, सारों को वो भी नहीं देते, और ना ही बिल्स इनके दिए जाते हैं। हमें भी यही कहते हैं, हमारे पैसे बहुत सारे पेंडिंग होते हैं, तो वो कहते हैं जी हमने बिल देने हैं, हमने सैलरी देनी है, लेकिन वो कोई भी आगे ना बिल दिए जाते हैं ना सैलरीज दिए जाते हैं, तो वो इनकम जाती कहाँ है। The doctors, जो employees हैं, वो charity run कर रहे हैं वहाँ पे अपनी salary के। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि सब लोग employees, आप कहेंगे employees वहाँ बैठे क्यों हैं? Employees इसलिए बैठे हैं कि उनको उनके पैसे बहुत सारे इनके पास जमा है जो ये दे नहीं रहे, और वो सेकंड सेकंड जॉब करके अपने गुजारे चला रहे हैं। यहाँ पे वो दो जॉब्स कर रहे हैं सारे employees बैठ के, यहाँ पे फ्री काम फ्री हुआ जब सैलरी नहीं मिल रही, तो दूसरी जगह से वो सैलरी लेके अपने घर चला रहे हैं। ठीक है जी, हाँ जी, आप पे कुछ और ऐड करना चाहेंगी? और फोरेंसिक तो है वो मतलब ही जो मिस्टर जमशेद अहमद थोड़ा ने और डॉक्टर मुजीद अहमद ने कहा, उसके साथ 100% एग्री करती हूँ, क्योंकि मेरे सारे पॉइंट्स तो उन्होंने बोल दिए। एक और कहना चाहूंगी सिर्फ, वो ये कि डॉक्टर मुजीद अहमद भी मेरे साथ एग्री करते हैं, मेरा ख्याल यहाँ पे एक दफा कोई भी वो ये हॉस्पिटल में कहाँ गया किसी को नहीं पता, फिर एक दफा सेकंड टाइम 7-8 साल पहले जमा करने की कोशिश की, वो भी गुम गया। मेरे ख्याल में तो खुदा के नाम से करना चाहिए और वो चैपल की बुनियाद रखनी चाहिए, उसको कंप्लीट करने में खुदा मदद करेगा। मेरे तो यही छोटे मोटे पॉइंट्स थे जो मैं बता रही हूँ। इस वक्त नॉन फंक्शनल ही है ऑलमोस्ट हॉस्पिटल, उसमें कुछ नहीं है। बड़ी मुश्किल से हम लोगों को इधर उधर से इकट्ठा करके, चीजें इकट्ठे करके, और कोई भी हम कॉम्प्लिकेटेड पेशेंट यहाँ लाने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि कर नहीं सकते, कुछ भी नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर हारून लालदीन ने हमें ज्वाइन किया, वी वेलकम हिम। और इसके साथ ही मैं चाहूंगा कि मैडम शमीम डेविड बड़ी देर से इंतजार में है, आप ब्रीफली अपना अपना दें, अपना व्यू पॉइंट जो आप देना चाहती हैं प्लीज। जी आदाब सब पार्टिसिपेंट को,
मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि आशीष जॉन साहब ने कहा था कि ये शिकवे शिकायत हमने बहुत सुन लिए हैं, अब बताइए कि वे फॉरवर्ड क्या है। तो मेरे नज़दीक जो वे फॉरवर्ड है वो सारी कम्युनिटी इस अप इन आर्म्स और बहुत शोर और बेचैनी पाई जाती है। तो सबसे पहला वे फॉरवर्ड तो यही होना चाहिए कि सब लोग बेजार हैं इस बोर्ड से, तो ये बोर्ड क्यों तब्दील नहीं होना चाहती और क्यों ये पकड़े रहते हैं। इतनी बेइज्जती तो जरदारी की हो तो वो भी छोड़ के चले गए थे, उनको भी री इलेक्ट किया गया था, तो ये बोर्ड क्यों छोड़ना नहीं चाहती इसके बावजूद कि सब लोग इनके खिलाफ हैं। इनकी पिछली 30 साल से कारकर्दगी इस कदर पुअर है कि आज खुद ही कहते हैं कि हमारे पास तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं, खुद ही कहते हैं कि हमने बिजली का बिल तक अदा नहीं किया हुआ। तो ये क्यों इसको पकड़े हुए हैं। और इन्हीं के प्रोग्राम में उन्होंने ये भी कहा कि जी पाकिस्तान क्रिश्चियन कम्युनिटी का अलमिया ये है कि ये भीख मांगते हैं। ये भूल रहे हैं कि ये भीख नहीं, आधा पाकिस्तान ज़कात और अतियात पे चलता है, और क्रिश्चियन जो ईथॉस है वो हमेशा दूसरों की मदद के लिए एसार और कुर्बानी और चंदा देना है। ये जिसको भीख कह रहे हैं उसको सोचें कि ये किसी दूसरे के लिए चंदा देना भी है। इनके इस ईथॉस से ही ये वजह है कि ये हॉस्पिटल को चलाने का नहीं सोचते, ये सोचते हैं कि इन्वेस्टमेंट कहाँ से आए, कौन इन्वेस्टर हो। हम मानते हैं कि साइमन साहब ही जे बहुत होनहार, बहुत लायक, बहुत पढ़े लिखे हैं, लेकिन ये सिर्फ आज के अपने इलम के मुताबिक बात करते हैं। ये क्रिश्चियन ईथॉस को इसमें से बिल्कुल निकाल के भूल रहे हैं कि क्रिश्चियन स्पिरिट के साथ इसको चलाने का क्या मतलब है। और दूसरी तीसरी बात मैं ये कहना चाहूंगी कि जब भी इनके इंटरव्यूज होते हैं ये आधी बात करते हैं, जिसकी के तौसी रहमतुल्ला साहब ने कर दी है कि जब इनसे प्लेज किया गया था 1 करोड़ 10 करोड़ और जो जो भी किसी ने किया था वो मशरूत था इस बात के साथ कि इसका फ्रेंसिक ऑडिट होगा तो फिर ये रकम दी जाएगी। और दूसरी बात यह है कि उस बॉडी को रकम क्यों दी जाए जिसकी 30 साल से हिस्ट्री हो कि उन्होंने मिसमैनेजमेंट की है। हम नहीं कहते बेईमानी की है, हम कहते हैं मिसमैनेजमेंट की है। मिसमैनेजमेंट भी उतना ही जुर्म है जितनी के रिश्वत सतानी हो। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। ये जो आपकी बात अगर लेकर चले आ गए, जब शेख साहब आप लोग यू हैव बीन एसोसिएटेड विद सीएच बोर्ड ओवर क्वाइट सम टाइम, तकरीबन 20 साल से पाकिस्तानी मैनेजमेंट के पास है, पाकिस्तानी बोर्ड है, एंड यू हैव बीन अ पार्ट ऑफ दिस बोर्ड वेरियस कैपेसिटीज। तो ये चीजें अभी शुरू हुई है, ये 20 साल से ऐसा मामला चल रहा है, और आप लोगों का क्या इसमें रहा है, व्हाट स्टेप्स डू यू टेक इस सारी चीज को रोकने के लिए? जी आप मुझसे मुखातिब हैं? अच्छा, ये मैंने ये आपने क्वेश्चन जो रेज किया है ये बात दुरुस्त है कि मैं पिछले कुछ सालों में इस बोर्ड पे रहा हूँ, मगर यह है कि ये बोर्ड की मीटिंग तो एक दिन होती है, जो सारा कंट्रोल करने वाले जो हर वक्त जो नमाया लीडर बने वाले वो तो वो होते थे, और एक फॉर्मल एक मीटिंग हो जाती थी। और ये मैंने पहले भी कहा है कि मैंने इसको सजेस्ट किया था कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते, अगर आपको फंड्स की प्रॉब्लम है, अगर आप कहते हैं कि मरीज नहीं आते, तो आप उन डॉक्टर्स को अप्रोच करें जो इधर के नॉन डॉक्टर्स हैं, उनको कहें कि आके वो 2 घंटों के लिए बैठें, वो सर्टन परसेंटेज खुद भी डॉक्टर्स ले सकते हैं, बाकी वो हॉस्पिटल को दे दें। और मैं समझता हूँ कि एक साइकोलॉजिकल जो है कि इधर तो मरीज ही कोई नहीं आता, कम से कम लोगों का मरीजों का आना जाना तो शुरू हो जाएगा, और जब वो डॉक्टर देखेंगे और वो फिर डेफिनेटली एडमिट भी होंगे, उन जो पेशेंट्स आएंगे उनके पास एडमिट भी होंगे, तो एटलीस्ट एक इम्प्रेशन तो खत्म हो जाएगा ना कि इधर तो ना कोई डॉक्टर है ना कोई मरीज है। तो ये मैंने उनको पहले मगर नहीं माने, तो उसमें हम एक साल में एक मीटिंग में हम क्या कर सकते हैं?
जी भाई, भाई अजीम कुछ कहना चाह रहे हैं बड़ी देर से, उसके बाद मेरे ख्याल डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर ने भी हाथ खड़ा किया। भाई अजीम, यू गो फर्स्ट। आवाज आ रही मेरी आपको? जी जी आ रही। अच्छा, मैं थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ आशर भाई को के दूसरों को, मेरा तलक साफत से भी है। 94 से मैं ऑनवर्ड साफत में हूँ। मैं इंग्लैंड में मैंने ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट के में मास्टर्स किया है, हेल्थ पॉलिसीज एंड मैनेजमेंट में। मेरा बेसिकली मैं एज ए नर्स ट्रेन भी हूँ, तो थोड़ा सा मैंने काम किया है कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड। और मैंने कल डिस्कस भी किया था, आसम थे उसमें, आखम भी थे और शाहीन भाई और आसम भाई। इट्स नॉट फाइनल येट, बट मेरे पास कुछ सवाल हैं एक्चुअली। अगर उनका आंसर मुझे मिल जाए, जो भी मेरे सारे मोहतरम बोर्ड मेंबर हैं, शायद वो कुछ हेल्प कर सकें। और डॉक्टर साहब जो है ना, डॉक्टर जरीन साहब, वो ज्यादा बेहतर मुझे बता सकती हैं। तो आप बेशक, मैंने लिखे हुए सवाल मैं करता हूँ, आप वो रिकॉर्ड हो रहे हैं तो वो फिर मेरे पास आ जाएंगे। तो अभी रहमतुल्ला साहब ने कहा है कि आप बाहर से डॉक्टर्स को ऑफर करना चाहते हैं, तो क्या हमारे पास रूम्स अवेलेबल है उनके लिए? डू वी हैव रूम्स टू गिव देम फॉर कंसल्टेशन? डॉक्टर जरीन, उसमें कोई ज्यादा एफर्ट नहीं लगेगी, थोड़ा बहुत रेनोवेट ही करना पड़ेगा। और फैसिलिटीज, जो बेसिक फैसिलिटीज हैं लैब की और रेडियोलॉजी की, और हमारे पास सही पढ़ी लिखी नर्सेज भी एक आधी है, तो ये सारा कुछ पहले बेसलाइन बनानी पड़ेगी। और फिर दिस इज द वेरी गुड आइडिया कि यहाँ पे आप डॉक्टर्स को बिठाएं, डॉक्टर्स को बिठाएंगे तो फिर ही पेशेंट्स आएंगे। बिल्कुल। और वी हैव टू एम्प्लॉय जूनियर डॉक्टर्स आल्सो टू रिमेन ऑन द फ्लोर ऑल 24 आवर्स। सही है। और हमारे पास ऑपरेशन थिएटर को अवेलेबल है? ऑपरेशन थिएटर इज ओके, उसको भी थोड़ी मतलब जाहिर है कि जरूरत है, इतना बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन काम कर सकते हैं, शुरू के लिए हम शुरू कर सकते हैं। कितने ऑपरेशन थिएटर अवेलेबल हो सकते हैं? हो तो 5 सकते हैं, लेकिन इस सिर्फ एक वर्किंग ऑपरेशन थिएटर है जिसमें हम लाइट हिला जुला के थोड़ी बहुत सही कर लेते हैं और काम कर लेते हैं, बहुत अच्छा नहीं है। लेकिन उस पे ऑफ कोर्स जब सर्जन आएंगे तो वो अपनी मर्जी से थोड़ा बहुत इन्वेस्ट भी कर लेंगे। जी जी, कोई है या अटैच्ड है इस तरह से? जी डॉक्टर साहब, कितनी नर्सेज है हमारे पास? हमारे पास एक्चुअली हम इस वक्त ज्यादा काम प्रैक्टिकल नर्सिस से कर ले रहे हैं, वो मैट्रिक पास होती हैं और उसके बाद 2 साल का उनको नर्स असिस्टेंट का कोर्स करवा दिया जाता है, उसके साथ हम काम चला रहे हैं। ज्यादातर स्टाफ नर्सिस हमारे पास 2 या 3 नर्सेज हैं स्टाफ नर्सेज, एक ओटी में है, एक ओबी वार्ड में है, यानी ऑल 24 आवर्स नहीं होती। हम ऑपरेशन करके छोड़ जाते हैं तो फिर खुद ही ध्यान रखना पड़ता है, किसी वक्त होती है स्टाफ नर्स, किसी वक्त वही प्रैक्टिकल नर्सें जो नर्स असिस्टेंट्स कहलाती हैं वो मौजूद हो। सही है। तो हमारे पास कोई प्राइवेट वार्ड है हमारे पास? लेकिन ये है कि प्राइवेट वार्ड है लेकिन वेल नहीं है, कमरे दीवारें तो है ही हैं, उनको वेल तो किया जा सकता है। ये बेसिक नेसेसिटीज तो प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, अदरवाइज डॉक्टर भी कैसे अपने पेशेंट्स दाखिल करेंगे। जी जी जी, लेकिन प्राइवेट वार्ड हमारे पास अवेलेबल है वैसे? अवेलेबल है बिल्कुल, लेकिन एक बात मैं ये उधर का सामान है वो कुछ पता नहीं कहाँ गया। हमने कोई 5-6 साल पहले ICU चलता हुआ बंद किया था, मतलब बेसिक नेसेसिटीज तो कम से कम उसमें थी, 10 बेड का ICU था, और वो बंद इसलिए किया था कि जी रेनोवेट करना है, इसमें लेटेस्ट इक्विपमेंट आएगी और सारा कुछ आएगा। तो हुआ ये कि अब सिर्फ वहाँ पे दीवारें, फर्श और छत है और कोई चीज नहीं है, वहाँ पे बेड भी नहीं है। वो कहाँ गया सब कुछ, ये कोई नहीं जानता। अच्छा अच्छा, चलिए कोई बात नहीं। हमारे पास जो रेजिडेंस, जिस तरह एम्प्लॉइज के घर हैं, वो खाली हैं या उनमें सारे खाली, कोई खाली भी है या सारे भरे हुए हैं? इस वक्त आई डोंट थिंक कोई खाली भी है, क्योंकि वो मेंटेनेंस के लोग तो हैं वहाँ पे जिनको घर दिए हुए हैं, वो शायद इसी वजह से काम चल रहा है कि वो यहाँ पे मौजूद इसलिए हैं, जॉब इसलिए नहीं छोड़ते कि उनको वो थोड़ा बहुत रेजिडेंस मिला हुआ है। अच्छा, कोई प्राइवेट, कोई बड़े बैंगलोर भी है हमारे पास हॉस्पिटल से अटैच? नहीं नहीं। चलिए, अच्छा मुझे अब मेरे ख्याल, अब मुझे जो हमारे बोर्ड मेंबर हैं उनसे कुछ पूछना पड़ेगा।
कि जो बैंक अकाउंट है वो कौन हैंडल करता है यूसीएच का? डॉक्टर एबल साहब मेरे ख्याल से शायद आंसर कर सके। मैं आपकी बात का आंसर जरूर कर दूंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा आप सबकी इजाजत से, क्योंकि ये बड़ा लिमिटेड टाइम है और बहुत लंबा हो जाएगा तो फिर आई नो के फिर कोई सुनने की भी लोगों में पेशेंस नहीं होती। तो आई थिंक थोड़ा सा अभी अगर हम हॉस्पिटल के दो एरियाज हैं जिस पे हम बात चल भी रही है, और भाई मैं आपके क्वेश्चन का आंसर अभी करूंगा भी, दो एरियाज हैं। एक है जो बोर्ड का मैटर्स हैं, जब तक बोर्ड के मैटर रिजॉल्व नहीं होंगे वो नीचे हेल्थ नजर नहीं आएगी, लेकिन इसके साथ जो इसका जो डे टू डे वर्किंग है और जो हॉस्पिटल के लिए कुछ तरक्की की बात करना सोच करना है, मेरे ख्याल से ये भी हमें पैरेलल जारी रखना पड़ेगा। कल हम डॉक्टर जरी भी वहां थी, कल मैंने एडमिनिस्ट्रेटर से बात की कि हम स्टाफ से मिलना चाहते हैं, तो कुछ सोशल जो जो हमारे सिविल सोसाइटी के लोग थे मेरे साथ वो गए, एडमिनिस्ट्रेटिव वॉज कोऑपरेटिव, हमने स्टाफ के साथ एक मीटिंग की, उनको रीअश्योर किया, क्योंकि एक जो बड़ी मैं समझता हूँ कि बुरी बात थी इस पिछले हफ्ते की डेवलपमेंट में, उसमें जो अंडरस्टैंडिंग की जा चुकी थी वो ये थी कि करंट स्टाफ जो है इस स्टाफ को फारिग कर दिया जाएगा, तो इसलिए स्टाफ में बड़ा पैनिक था, तो इट कैन डू दैट। तो उनको एक तो ये रीअश्योर कराया गया हमने, मैंने भी किया कि ये जो स्टाफ है ये वो है जो कुर्बानियां दे दे के हॉस्पिटल को अब चला रहा है, कभी तनख्वाह मिली कभी ना मिली, तो इस स्टाफ को कहना कि ये आपको फारिग कर दीजिएगा, इससे बड़ी जाति कोई नहीं। तो ये तो एक तो ये रीअश्योर कराया गया। दूसरा हमने जो सिविल लोग थे उन्होंने कहा कि वी विल स्टार्ट कंट्रीब्यूटिंग। अब दो बातें कल हमने की, एक तो हमने एडमिनिस्ट्रेटर साहब से डिजाइन लिया जो वहां पे चर्च बनना है द चैपल, इसके लिए एक वक्त पे फंड रेजिंग भी हुई और वो फंड भी जो था वो खर्च कर दिया गया, तो हम ये समझते हैं कि ईमानदार होते हुए कि ये एक बेबरकती है तो हमें इस काम को करना चाहिए। तो कल हमने उनसे डिजाइन लिया और अब उस पर दुआ करना शुरू की है, और खुदा ने चाहा तो एक महीने के अंदर हम उसकी बुनियाद रखेंगे और उसको जरूर बनाएंगे। उसके साथ फिर एडमिनिस्ट्रेटर साहब से बाकी लोगों से बात हुई कि और क्या मोस्ट अर्जेंट काम क्या है, तो हमने पूछा कि आपके पास आईसीयू है, उन्होंने कहा हमारे पास आईसीयू भी नहीं है, तो मिनिमम क्या होना चाहिए कि 10 बेड का एक आईसीयू होना चाहिए और उसका कितना खर्च होगा जी, कोई 45 लाख के करीब होगा। तो मुझे लगा कि ये तो कितनी बड़ी अमाउंट नहीं है, ये तो बड़ी आसानी से रेज हो सकती है, और 10 बेड का आईसीयू जो है वो तो एक दो महीने के अंदर अंदर यहाँ पे बनाया जा सकता है। तो इस तरह से कुछ और भी यहाँ पे लाहौर में लोग हैं जो डिफरेंट और डिपार्टमेंट्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो डोनेट करना चाहते हैं, तो ये बातचीत कल हमने की। तो हमने इन दो एरियाज को कल डिसाइड किया कि हम अलग अलग मैनेज करेंगे। एक तो ये कि हम एज कंसर्न पाकिस्तानीज एंड पाकिस्तानी क्रिश्चियंस हम हॉस्पिटल की भी जो भी हो सकता है हम वो करना शुरू करेंगे, और साथ साथ ये जो हमारे लीगल मैटर्स हैं हम इसके ऊपर अब देयर इज नो सॉफ्टनेस, ये बड़ा जरूरी है। अभी जो क्वेश्चन रेज किया गया हमारे जो मैं इनको करंट बोर्ड मेंबर्स ही कहूंगा क्योंकि ऑफिशियल मेंबर्स यही है, कि ये वो लोग हैं जो अपने अपने काम में बड़े बिजी हैं, इनका कोई अल्टीरियर मोटिव नहीं है इस हॉस्पिटल से, इसलिए ये जो भी टाइम देते हैं वो अपनी डेडिकेशन के सर पे दे देते हैं, जब इनको गैर जरूरी बातों में पढ़ना पड़े तो दे डोंट हैव टाइम, ना इनके कोई ऐसे मोटिव्स हैं इसलिए कोर्ट चले जाना और मुकदमा कर देना, मे बी दे वुड वांट टू डू दैट, लेकिन वो अपने अपने प्रोफेशंस में से टाइम निकाल के तो बहुत ज्यादा उधर नहीं जाते। अच्छे पॉजिटिव सोच के लोगों के साथ हमेशा यही मसला होता है कि चूंकि उन्होंने उससे कुछ निकालना नहीं है इसलिए वो अच्छी सोच रखते हैं, दे आर ऑलवेज अवेलेबल टू डू गुड, लेकिन जहां पे मामला खराब होते हैं तो वो थोड़ा पीछे हो जाते हैं। अभी जो जरूरत है कि पादरी जी, मेरी सुनीला रूप साहिबा से जब हो रही थी बात, वाज इंटरव्यूइंग हर, तो उन्होंने यूसीएच का जो अभी अनाउंसमेंट हुई थी कि 30 करोड़ जो है एलोकेट किए जा रहे हैं और इसको अटैच किया जा रहा है विद सर्विसेज हॉस्पिटल
और COVID-19 के पेशेंट्स के लिए स्पेशली। सो मेरे ख्याल में अगर वो वाली अमाउंट आ जाती है, वो इक्विपमेंट प्लेस आ जाता है, तो आपका ICU वेंटिलेटर वगैरह वो चीजें तो उसमें मेरे ख्याल में सॉल्व कर लेंगे। मेरे ख्याल से वो जो प्रोजेक्ट है आपने मैडम सुनीला रूथ का जिक्र किया, मैंने सुना है कि वो हॉस्पिटल में है, खुदा उनको सेहत सलामती दे, जब वो ठीक हो जाएंगी तो हम उनसे भी बातचीत जारी रखेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में जो ये कोरोना के सिलसिले में है, ये ऐसा है कि कोई 21 करोड़ जो बात हुई है ये UCH को नहीं मिलेगा, ये सर्विसेज को मिलेगा। सर्विसेज के साथ UCH को कनेक्ट किया गया है और UCH जो है वो अपनी सर्विसेज ह्यूमैनिटेरियन एंड फैसिलिटीज ऑल दैट एज ए ह्यूमन सर्विस, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। आई डोंट नो के यही उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने इसके साथ कहा कि वो वहां पे जो इक्विपमेंट है UCH ये सर्विसेज जो है वही आके वहां पे इक्विपमेंट जो है वो इंस्टॉल करेगा। कम ये ऐसी चीज है जो करंट स्ट्रक्चर को हम सैक्रिफाइस नहीं कर रहे, अपने हाथों से नहीं निकाल रहे। ये आई थिंक UCH की एक आशा भाई, मुझे दो मिनट मेरा टाइम था, अगर आप मुझे दे दें तो जो सवाल मेरा है ना वो ये है कि उसका UCH का अकाउंट कौन हैंडल करता है, तो अगर हम इस पे फोकस रहे तो मैं सिग्नेटरीज होते हैं इस वक्त पता नहीं कौन सिग्नेटरी है, शायद एडमिनिस्ट्रेटर है और चेयरमैन है, शायद कोई और भी हो। नहीं फॉर्मेट क्या है, मतलब फॉर्मेट क्या होता है आपका, मतलब आप बोर्ड मेंबर रहे हैं, फॉर्मेट तो होगा ना कि कौन कौन होना चाहिए। मेरे ख्याल से इस वक्त शायद एडमिनिस्ट्रेटर हो और चेयरमैन हो और शायद कोई एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स भी हो, वी आर नॉट श्योर। अगर मतलब UCH का जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो, मैं फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन था तो मुझे किसी ने सिग्नेटरी बनने के लिए नहीं कहा था। व्हाई यू हैव टू वेट फॉर दैट व्हाइल यू आर हेड ऑफ द फाइनेंस, व्हाई यू डिडंट स्टेप इन योरसेल्फ। आपने बॉलीवुड मूवीज देखी होगी भाई, यहाँ पे बॉलीवुड चलता है, एक मीटिंग करके तो मैं अगले 10-12 महीने उसका रिजल्ट भुगतता हूँ। तो यहाँ पे ये जो इवन हमारे फैक्शन बनी है नॉमिनेशन तक बाइट गई है, उस जो जमशेद साहब ने जिक्र किया, ये जो सिमंस से हमें लड़ गया, सिमंस के लिए हम तैयार थे, हम कहते लाए सिमंस हमारे साथ डिस्कस करे, बोर्ड के साथ बात करे, ये लोग कहते थे एक तीन नंबर कमेटी होगी, ये नया कॉन्स्टिट्यूशन पास कर दें और इसका चेयरमैन डॉक्टर साइमन ज़ादा होंगे और एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंसेस वो हैंडल करेंगे, बोर्ड किसी बात पे सवाल नहीं उठाएगा, सिर्फ बोर्ड इनसे रिपोर्ट लिया करेगा। तो हमने कहा कि हम डमी बोर्ड बनने के लिए तैयार नहीं है, ये वजह थी। हमने सीमेंस प्रोजेक्ट को ना कभी हमें पता चला वो क्या था और ना उनसे कभी बातचीत हुई। तो इसके बाद फिर क्या हमने भुगता के सारे का सारा बोर्ड शटर हो गया, जमशेद साहब अपने घर बैठे हैं, डॉक्टर क्रिस्टी अपने घर बैठे हैं, मैं अपने घर बैठा हूँ और एक नया बोर्ड सामने आ गया। सो ये है रिजल्ट उस बॉलीवुड मूवी का जो स्टार्ट हुई थी। थैंक यू जी, बैक टू आसिफ मल साहब प्लीज। जी भाई जी, आपका जो सवाल एक की बजाय ना कुछ 10 सवाल है आपके, और वो हमारी डिस्कशन जो है ना एक 1-to-1 वो इंटरव्यू में चेंज हो गई और 1.5 घंटा हो गया हमें। आपके जो बाकी मांदा सवाल है अगर आप बाद में आ जाए तो मैं बड़ा मशहूर हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग बात करना चाह रहे हैं। मेरा सवाल आंसर नहीं, मतलब मेरे 2 ही सवाल वैसे रह गए थे, लेकिन I am happy to leave. बात नहीं, आपको मौका अगर हुआ, क्योंकि बाकी फिर रह जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। जी कैरी ऑन। परस्पेक्टिव लूं डॉक्टर हरून लालदीन से, क्योंकि वो सक्सेसफुली एक हॉस्पिटल चला रहे हैं। डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर ने हाथ खड़ा किया था, मैं उनको मौका नहीं दे सका। डॉक्टर जरीन कॉमेंट करना चाहती है जो अभी बात हुई उस पर। भाई शाहीन का हाथ मैं देख रहा हूँ, तो मैं समझ रहा हूँ कि पहले हम डॉक्टर जरीन अगर आप प्लीज कॉमेंट कर लें, उसके बाद डॉक्टर क्रिस्टी और फिर शहीन जार साहब। डॉक्टर जरीन प्लीज। ठीक है, मैं सिर्फ 2 मिनट लूंगी कि मेरे ख्याल में सबसे ऊपर से शुरू करना बेस्ट है, क्योंकि अगर आप लोग बोर्ड में चेंज ला सकें तो वो मेरे ख्याल में लीगल तौर पे ही आएंगे, ने कहा तो ये चेंजेस आएंगी तो आगे सारा कुछ ठीक हो जाएगा, अकाउंट्स भी ठीक हो जाएंगे और हॉस्पिटल भी ठीक हो जाएगा। मेरे ख्याल में सॉल्यूशन यही है कि ऊपर से करना शुरू करें। थैंक यू वेरी मच जी।
कहना चाह रहे हैं आप? थैंक यू डॉक्टर क्रिस्टी, आप अपना बात कीजिए प्लीज। मैंने छोटी सी बात यही करनी के वे फॉरवर्ड में जो मेरे जहन में आती है चीज वो यही है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ओके चले इसको छोड़ दें, लेकिन टू बिगिन विद किसी तरीके से बोर्ड जो है वो ऐसा आए, क्योंकि हम बोर्ड में बैठे रहते हैं, अपनी बातें करते हैं, सारा कुछ देते हैं उनको, तो ये देखो ये हो गया, वो हर मिट्टी डाल के तो 6 महीने नहीं, साल डेढ़ साल बाद मीटिंग हो, तो हमने किधर जाना है? सो देयरफॉर दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, और मैं तो कहूंगा खुदा करे कि कोई आए और फोरेंसिक ऑडिट करे, फोरेंसिक ऑडिटर्स और ये सारे पकड़े जाएंगे और इनके ऊपर FIR दर्ज हो, मैं ये कहूंगा जी। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि उस ऑडिट की इजाजत जो है वो तो बोर्ड नहीं देनी है, और जो बोर्ड अपने उनके खिलाफ जाएगी चीज उसकी इजाजत वो कैसे देंगे, तो दैट्स अ कैच 22। बोर्ड बदले सर, बोर्ड को लाए ना, जो सुने बार बार पॉइंट आ गया कि बोर्ड को बदलना चाहिए। भाई शहीन सर, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जो इम्प्लीमेंट जो बोर्ड कहता है उसको इम्प्लीमेंट। जी, थैंक यू शहीन सर। मैंने ये सारी डिस्कशन सुनी है, पाकिस्तान से मुझे 45 हो गए यहाँ पे आए, उसने किया डोंट अंडरस्टैंड द इंट्रिकेसीज, तो मैं थोड़ी सी वरी हो रही है कि लिसनिंग टू दिस डिस्कशन, जो पहले हमने डिस्कशन सुनी है, इससे बिल्कुल साबित होता है कि ये टसल ऑब्टेनिंग पावर। मैंने अभी तक कोई ऐसी बात नहीं सुनी जिससे पता चले कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड। आशर साहब ने पूछा भी था लेकिन आई डिडंट अंडरस्टैंड दैट। अभी जो लोग पहले बोर्ड थे वो बॉलीवुड का कह रहे हैं कि उस वजह से, हमें ये आप कैसे बावर कराएंगे कि आइंदा से अगर आपको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है तो आप बाद में बॉलीवुड की फिल्म नहीं बनाएंगे। अभी इस वक्त हो रहा है कि अगर उसको UCH उसको मजीद नुकसान होता है तो that's okay, we need the power. I was a little perplexed to note, मेरा ख्याल साहब के बताना पसंद करेंगे कि UCH की जो रजिस्ट्रेशन थी PMDC की वो बड़ी मुश्किल से मिली थी, और अभी इन्होंने there is a case against this, तो उसको रुकवा दिया, and that will actually damage UCH. I think in doing so, it's a very good struggle. We should struggle to get things right. But with a good vision, good mission, but not in the meantime, don't damage the UCH any further. Thank you. Thank you, Shaheen sahab. Mera khayal hai ki aapne ye Bollywood ka zara attractive title aapne sun liya. साथ ये कहा कि दो एरियाज हैं जहाँ पे हमें काम करना है, और हम आपको मैंने जिक्र भी किया कि मैं चर्च का ड्राफ्ट लेके आया हूँ, डिजाइन लेके आया हूँ, और UCI और हम को बिल्ड चाह रहे हैं, तो हमें खुदा का शुक्र है कि हम यहाँ पे रह के वी आर डूइंग आवर बेस्ट कि हम क्या कर सकते हैं। ये जो आपने रजिस्ट्रेशन की बात की है, आपने आपको चूंकि यहाँ के लोकल मसाइल का जाहिर पता नहीं है कि जो हमारी जो प्रॉपर्टीज हैं, जैसे प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान है, हमारी प्रॉपर्टी जो है ये आज भी प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ USA के नाम पे है, वो इनका टाइटल ओन करते हैं, हम उनकी जो लैंड्स हैं उनको यूज करते हैं। ये जो लोग अपने साथ टाइटल लगा के फिरते हैं वो इसलिए, मेजर रीजन क्या है कि मेजर प्रॉपर्टीज जो हमको इस मुसीबत से मार नहीं छूटती। अब अगर आप रजिस्ट्रेशन करा ले ऐसे नामों से जो कि हम समझते हैं कि वो प्रेस्बिटेरियन चर्च USA के अगेंस्ट है, इंटरेस्ट अगेंस्ट है, हमारी प्रॉपर्टीज को वो एक आपके साथ एक एंटाइटलमेंट लगा के उसको मिस करेंगे, तो हम वो रजिस्ट्रेशन नहीं होने देंगे। ऐसे लोग जो कि हम समझते हैं कि जो है प्रेस्बिटेरियन चर्च का मॉडरेटर, अगर कोई All pointed पूछना जिस दिन वो हो गई
उस दिन वो क्या होगा कि एक उनके पास एक लीगल डॉक्यूमेंट आ जाएगा, लोग जी हम ऑथेंटिक है, फिर हम कहाँ कहाँ साबित करते फिरेंगे। कि वे फॉरवर्ड क्या है, मेरे ख्याल वो स्वाये के कॉन्स्टिट्यूशन चेंज होना चाहिए और बोर्ड को चेंज किया जाए, कोई और कोई ऐसी कोई चीज सॉलिड मेरे ख्याल के अगर दोस्तों में बता सके आप पूछना चाहें जरूर पूछें। सर वे फॉरवर्ड इस पे आप इस पे भी बात करें, जैसे आप लोग इतने वेल आप लोग भी यू कैन टेक सम यू नो के चैलेंज के, अच्छा ये डिपार्टमेंट्स हैं हम इनको बिल्ड करने में वी विल वो आप उनसे ले एडमिनिस्ट्रेटर साहब से रابطہ करके आप उनके डिजाइन ले लें, आप उनका एस्टीमेट ले लें, आप लोग भी कोई डिपार्टमेंट बिल्ड करने में हेल्प करें। हम यहाँ पे वी आर गोइंग टू मेक एन FMICU को बिल्ड करेंगे, हम चैपल बिल्ड करेंगे, इस तरह की बातें करें, ये बेस्ट वे, ये भी एक वे फॉरवर्ड है। बिल्कुल सर, जो बोर्ड है उसमें कम से कम 50% टू 60% जो है वो मेडिकल प्रोफेशनल्स होने चाहिए। लेकिन डॉक्टर साहब बात वही है कि हम जितने भी उसमें भी ये जो लोग प्रपोज कर रहे हैं सजेशंस के हम इस तरह करते हैं ICU को बिल्ड करते हैं बाकी सारी चीजें, लेकिन क्या इस करंट मौजूदगी में आप ये सब इम्प्लीमेंट कर पाएंगे, दैट इज द क्वेश्चन। क्योंकि सारी चीजें उधर से ही शुरू हो रही हैं, अभी तक हमारी जितनी भी गुफ्तगु है उसका लुब लबाब यही है कि द चेंज हैज टू कम फ्रॉम द टॉप। लेट्स डू दैट, आप ये किस तरह से सारी चीजें एग्जीक्यूट कर पाएंगे। मैं एज बोर्ड मेंबर बोर्ड की फाइट करूंगा और एज पाकिस्तानी सिटीजन और एक क्रिश्चियन मैं अपना उधर का हॉस्पिटल को बिल्ड करने के लिए जो मुझसे हो सकता है मैं वो करूंगा। हाँ जी जमशेद रहमतुल्लाह साहब कुछ कहना चाहते हैं। जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है फोरेंसिक जॉन सा है ऑडिट, वो सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर के बीच में भी मेंशन है, हमें उसको भी इम्प्लीमेंट करवाना चाहिए। हाँ जी, लेकिन वो तभी होगा ना जमशेद साहब जब उसको कोई परसू करेगा। बोर्ड चेंज करे तो बोर्ड आगे उसको पावर होती है, बोर्ड को हलाएं। हम रिक्वेस्ट करेंगे सुप्रीम कोर्ट से, जहां से उन्होंने हमें रोका था, जहां से उन्होंने उस वक्त के बोर्ड को काम करना रोका था, वहीं से सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो शुरू कराएं। समझ नहीं आ रही है, एक वो हम कह रहे हैं कि वी आर क्रिश्चियंस ये करेंगे और फौरी तौर पे इससे पहले कोई मुआफ़त हो सके हम फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट ले जाते हैं। बाय द वे अर्लियर आई वाज टॉकिंग अबाउट द रिन्यूअल ऑफ द रजिस्ट्रेशन, नॉट एक्चुअल रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन एक की हुई है, दैट विल हॉस्पिटल की तरक्की में रुकावट नहीं है। प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान का 22 साल से नहीं हुआ रिन्यूअल, ये हॉस्पिटल की तरक्की में रुकावट नहीं है। हाँ रिन्यूअल की जरूरत पड़ेगी अगर उन्हें कहीं पे कोई डील करना है, कहीं पर तीसरा का सौदा थ्रू करना है, तो दे मे नीड दिस रजिस्ट्रेशन राइट अवे, दे नीड टू फिक्स जो इनके ये मेन इश्यूज हैं। और सुप्रीम कोर्ट की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि वहां पे ये दिस इज वन ऑफ द बेस्ट वे, कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने ही रोका, उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि जिस बोर्ड को आपने पीछे किया था उसको पता तो करें कहाँ पे है, और ये कोई बुरा तरीका नहीं है, दिस इज मोस्ट पॉजिटिव वे। उसके साथ साथ ये है कि हमें ऐसे भी वी हैव टू मेक श्योर के गलत लोगों के नाम उस रजिस्ट्रेशन की लिस्ट पे ना आ जाएं, वो हमारे बड़ा क्रिटिकल मैटर है, नॉमिनेशन एट स्टेक पे है, तो इसलिए वो सिर्फ ये कह रहे हैं रजिस्ट्रेशन की वजह से हॉस्पिटल जो है वो उसकी तरक्की रुकी अगर, है, अगर नहीं है वो नहीं रुकी हुई है। हम सुप्रीम कोर्ट की अगर बात करें जो स्टीयरिंग कमेटी बनाई थी उसके बाद उन्होंने कहा कि आप को ऑप्ट कर रहे हैं लोगों को, दिस इज हाउ डॉक्टर साइमन नजर आया वाज इंडक्टेड इन द बोर्ड, जब उन्होंने कोऑप किया तो ब्रिगेडियर एडगर विलेक्स उन्होंने ही उनको नॉमिनेट किया था एज अ कोऑप्टेड मेंबर, तो इस चीज के ऊपर भी तो देखना होगा कि जब दोबारा होती है ऑब्वियस सी बात है वो भी अपना स्टेक क्लेम कर रहे हैं जो पुराना बोर्ड है,
ये अभी जो बल्कि इनफैक्ट जो करंट बोर्ड है इसके अंदर कुछ लोग, तो वो तो ये चीज तो दोबारा हाउ डू यू प्लान कि इस चीज को आप कैसे रोक पाएंगे कि गलत लोग दोबारा ना आए बोर्ड के अंदर, और अगर कोई पॉजिटिव एफर्ट होने जा रहा है वो सक्सीड हो, दैट इज द थिंग। पहले भी तो हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया, कमेटीज बनाई, कमेटी के बाद आगे कमेटी बना दी, वर्किंग कमेटी बना दी, वर्किंग कमेटी ने आगे से लोग वही वाले ले लिए जो आज दे आर बैक एट द हेल्म। थ्रू आउट अगर आप देखें सीमेंस वाले प्रोजेक्ट में भी डॉक्टर साइमन अजराया लेके आए थे वो प्रोजेक्ट, शौकत खानम वाला भी वही लेके आए। कैन आई से जस्ट वन मिनट? According to the constitution of UCH, every board member is elected only for 3 years, not for the lifetime. After 3 years, renewal hota hai. Aur every year, constitution says, every year, 1/3 of the members should be replaced. Thank you. Common sense ki baat main karne laga hoon. This is just common sense, plain common sense, कि जब एक बोर्ड मौजूद है अगर members चेंज करने हैं तो वो करंट बोर्ड जो उनको इन्वाइट करेगा, अगर आगे कोई लॉ चेंज करना है, कुछ चेंजेस लानी है, तो वो जो प्रेजेंट बोर्ड है वो उनको चेंज करेगा। अब यहाँ पे ये हुआ कि जब नया बोर्ड लाया गया तो एक या दो इंडिविजुअल थे जिन्होंने खुद फैसला करके अपनी मर्जी से नए लोग बुला लिए। ये तो बिल्कुल एक कॉमन सेंस की बात है कि ये पॉसिबल नहीं है। इस वक्त जो बोर्ड अपने आप को कहते हैं, इसमें एंथनी लेमल साहब ने अपनी समझ से फैसला करके अपनी मर्जी से नई फॉर्मेशन बना के बोर्ड मेंबर बुला लिए और मीटिंग करके चाहिए। वो बोर्ड पहले मिलता, वो बोर्ड डिसाइड करता कि नए कौन से लोग आएंगे, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है। इसमें जरा थोड़ा सा हमें क्लैरिटी दे दें कि जिस बोर्ड के आप मेंबर थे उसके विक्टर अजराया साहब चेयरपर्सन थे, ऐसा ही है? हाँ जी। तो व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ ऑस्टिंग अ चेयरमैन? अगर आप पुराने बोर्ड को मांग रहे हैं कि जी वो पुराना बोर्ड हो, तो उन चेयरमैन को वो तो फिर आपको उस चीज के ऊपर नए बोर्ड, ये नए जब भी आपने मेंबर्स की आप डिमांड करते हैं तो मसला तो वहीं का वहीं है। उसके लिए क्या सोचा? मसला वहीं का वहीं नहीं है, मसला वहीं का वहीं नहीं है। जो सिटिंग बोर्ड है, चाहे वो अच्छा है चाहे वो जैसे भी है, वो बोर्ड बैठेगा उसके प्रेसिडेंट की जो चेयरमैन है वो एक साल के लिए चेयरमैन बनता है, हर साल उसका री इलेक्शन होता है। तो जो भी उस वक्त का सिटिंग चेयरमैन है, दैट चेयरमैनशिप हैज बीन मीटिंग में ही इलेक्शन होगा, न्यू चेयरमैन विल बी इलेक्टेड। लेकिन कोई बंदा ये नहीं कहता जी अच्छा जी मैंने फैसला किया कि आप चेयरमैन फलां होगा, यू नो। अब अगर विक्टर साहब और सैमुअल एंथनी लेमल दो बंदे फैसला करते हैं कि अच्छा जी हम दोनों मीटिंग कराएंगे नए नए मेंबर बुला के, हु ऑथराइज देम? कहां से उनकी थॉट ये है कि वो नए मेंबर्स बुला लें खुद दो बंदे फैसला करके? तो इसलिए इट्स वेरी कॉमन मैटर ऑफ कॉमन सेंस कि वो बोर्ड बैठे, से लोग बैठे और फिर नया जो भी सेटअप बनना है वो बने। ये मैटर है बोर्ड का। मैं आपकी बात भी कंसर्न समझ रहा हूँ मिस्टर शहीन के, हम हॉस्पिटल के लिए वी वांट टू आल्सो वर्क। तो इसलिए मैंने यहाँ अपनी कांग्रीगेशन में हमने फैसला किया कि हम जो भी हॉस्पिटल की अपलिफ्ट के लिए एज कॉमन पीपल काम करना है वो भी करेंगे, जहाँ पे हमें स्टैंड लेना है वो हमारा आपस का स्टैंड भी चलता रहेगा। लेकिन हमने ये जो स्टाफ को तनख्वाहें नहीं मिल रही, हर रोज के बिल पे करने हैं, कोई डिपार्टमेंट काम नहीं कर रहा, कुछ ना कुछ तो इस पे स्टेप्स लेने हैं। एंड वी आर Now committed कि हम ये काम तो जो कर सकते हैं right away we'll start that। मुझे पिछली दफा जब डिस्कशन हुई थी बताया गया था कि जो हॉस्पिटल के एम्प्लॉई हैं, डॉक्टर्स हैं, वो शेयर भी ले रहे हैं और तनख्वाह भी मांग रहे हैं। आप इसकी बात करें डॉक्टर ड्रीम प्लीज। यहाँ पे कोई डॉक्टर है ही नहीं सिवाय मेरे, और मैं सिर्फ शेयर पे काम कर रही हूँ, या डॉक्टर आकाश हैं जो आई डिपार्टमेंट चला रहे हैं, सैलरी प्लस शेयर ले रहे हैं, और वही मेडिकल डायरेक्टर भी हैं बस। और आजाद आ गया कि स्टाफ को तनख्वाह नहीं मिली, डॉक्टर को तनख्वाह नहीं मिली, आप कह रहे हैं डॉक्टर ही कोई नहीं है? डॉक्टर ही कोई नहीं है, सिर्फ डॉक्टर आकाश है, वो मेडिकल डायरेक्टर भी है, ऑफ कोर्स वो सैलरी भी ले रहे हैं और शेयर वो काम देते हैं। ठीक है, मैं सिर्फ शेयर पे काम कर रही हूँ, मुझे तो काफी सालों से सैलरी नहीं मिल रही। There is a discrepancy in the accounts now, isn't it?
अच्छा जी, अब हम ये डॉक्टर हारून से अगर पूछ सकते हैं, ही इज रनिंग अ हॉस्पिटल, उनका क्या है इस पे, व्हाट हैज ही ऑब्जर्व्ड और उनकी क्या है, व्हाट इज हिज सजेशंस? डॉक्टर हारून, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून एवरीवन. गुड आफ्टरनून जी. मैं इस वक्त कमेंट के पोजीशन में नहीं हूं, मैं इस वक्त अब्सॉर्ब कर रहा हूं, मैं सुन रहा हूं. So it's very enlightening. It's good to see Dr. Zareen and Dr. Majid Abel bhi bol rahe the abhi. Ji ji. Ah. Ji, Dr. Saab, kaise aap? Arun Saab, how are you? Achha lag raha tha. Thank you so much. Mera sirf yehi hai ki it's a very complicated issue, administrative se financial aur phir actually har cheez spiritual hoti hai. तो बीमारियां काफी हैं और अभी तक मुझे तो कोई ऐसी ग्रास्प नहीं हुई कि कहां से शुरू किया जाए. ऑब्वियसली हर लेवल पर ही मसले हैं, तो बड़ा मुश्किल है कुछ कहना कि कहां से किया जाए. नटशेल में जो करने की जरूरत है वो ये है कि 8-10 करोड़ रुपए का लायबिलिटीज है, मैंने सुना कोई 10-20 करोड़ उसको डेवलपमेंट पे चाहिए होंगे, कोई 10-20 करोड़ कोई और चाहिए होंगे. जब तक ये पैसा नहीं होता तो जो करने वाले हैं वो भी नहीं कर सकते, तो फिर दूसरी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी भी चाहिए और वो कैसे होगी जब लोग देंगे ही नहीं, तो कैसे होगी, और अगर दे भी दें तो फिर वो चलने नहीं देते. ये मसाइल तो हमारी कम्युनिटी की है और वो सारे के सारे एम्बॉडी हो गए हैं अब UCH में. इट्स एक्चुअली एवरीवेयर द सेम सिचुएशन, सो इट्स रिफ्लेक्टिव ऑफ द कम्युनिटी एंड द सोसाइटी. तो अभी मेरा ख्याल है सुनने की स्टेज है, अभी कुछ कहने का तो मेरे पास नहीं. थैंक यू जी. अजीम साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हाँ जी, मैं अभी मेरा एक तो मुझे श्योर नहीं हुआ अभी तक के अकाउंट कौन रन करता है अभी तक. अगर वो कोई आंसर है किसी के पास, अगर नहीं है तो मैं अगले सवाल पे. मेरा जो अगला सवाल एक्चुअली ये है कि डे टू डे जो बिजनेस है हॉस्पिटल का वो कौन रन करता है? एडमिनिस्ट्रेटर. अच्छा, एडमिनिस्ट्रेटर रन करता है, तो उनको कितनी आजादी है? आप ये क्या, अभी मुझे समझ आई है डॉक्टर हारून साहब से कि उनको कोई आजादी नहीं होती, वो डे टू डे बिजनेस तो रन करना है उन्होंने, लेकिन उनको 200% आजादी है. अच्छा, 200% आजादी है जी. तो अगर फंड रेजिंग करनी है तो who will allow him और कौन उसको, उनके वो he can do at his own. Yes, he is doing it, लेकिन उसका कोई हिसाब नहीं है. तो फिर इसलिए I don't know, एडमिनिस्ट्रेटर ही होता है ना. तो अगर सेक्रेटरी तो नहीं होगा मेरे ख्याल में, अच्छा. तो अगर वेबसाइट बना रही हो UCH की तो हु विल ऑथराइज दैट? बोर्ड. जब वो उसको डे टू डे सारी एक्टिविटीज उन्हें अलाउड है एडमिनिस्ट्रेटर को, तो बोर्ड के पास जाने की क्या जरूरत है? बोर्ड के आगे जवाब दे तो है ना, वो 6 months का या 1 year का जब जवाब दे वो और बात है. ये तो एक रूटीन पर है, मतलब कहने का मतलब कि जो एडमिनिस्ट्रेटर है अगर उसको अलाउड है जो भी वो करना है उन्होंने, तो वो अगर वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो क्यों उनके कोई क्या पाबंदी हो सकती है उनपे? एग्जीक्यूटिव का काफी रोल है जहां तक मेरा ख्याल है. एग्जैक्टली मुझे नहीं पता है कि क्या हो रहा है, लेकिन ऑफ कोर्स जब चेक कैश होता है तो 2 कम से कम सिग्नेटरीज होते हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटर और दूसरा चेयरमैन या कोई एग्जीक्यूटिव मेंबर. डॉक्टर मुजीद एबल को ज्यादा बल्कि इन बातों का पता होगा. इस सवाल का जवाब मेरा ख्याल या तो डॉक्टर आकाश दे सकते हैं जो एडमिनिस्ट्रेटर है. ऐसा है कि एडमिनिस्ट्रेटर साहब, नहीं डॉक्टर आकाश को भी नहीं पता.
एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो उनके पास बहुत काम करने का अपॉर्चुनिटी है, वेबसाइट बनाना इस तरह के काम वो कर सकते हैं, बट देन ही विल डेफिनेटली रिपोर्ट टू द बोर्ड या एग्जीक्यूटिव जो भी है, काफी उनके पास लेवरेज होता है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त भी जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं कुछ बातों में जिनमें दूसरों का साथ मिलके काम करना है, प्रेशर भी होता है, बट अदरवाइज जो जो एवरीडे मैटर्स हैं उसमें बड़ी सरदर्द भी होती है, एंड आई थिंक वी शुड हैव सिंपथी फॉर हिम आल्सो। तो लेकिन ये चीजों में ही इज फ्री, ही कैन डू एंड ही कैन मेक अ प्लान एंड देन ही कैन रिपोर्ट टू द एग्जीक्यूटिव के जी ये हमने किया है, वो आमतौर पर खुशी होंगे के जी की अच्छा किया जी। तो क्या नाम है एडमिनिस्ट्रेटर साहब, क्या नाम उनका? आकाश, डॉक्टर इमरान टाइटल सर। इमरान टाइटल, इमरान टाइटल सर। चलो ठीक, थैंक यू वेरी मच, मेरे सवाल खत्म हो गए। अभी पीसी यूएसए का कौन है इस करंट बोर्ड के अंदर, कौन रिप्रेजेंटेटिव है पीसी यूएसए की तरफ से? डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर तो नहीं है अभी उसमें? करंट में करंट उन्होंने डॉक्टर क्रिस्टी मुनीर नॉमिनेटेड है, लेकिन उनको किसी कभी नहीं बुलाया, वो बुला नहीं रहे। अच्छा सर, ये जो है ये मैं क्लियर करूं कि ये प्रॉपर्टी जो है बेसिकली इट इज ओन्ड बाय प्रेस्टेरियन चर्च यूएसए और एग्जीक्यूटिव बोर्ड ऑफ द मेथोडिस्ट चर्च, ये दोनों की मिलके ये प्रॉपर्टी है, और किसी किस्म का ये जो एक्शंस ले रहे हैं, कोई एक्ट ले रहे हैं, ये नहीं ले सकते, क्योंकि ओनर से को पूछना जो है ना दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, उनकी परमिशन जो है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, किसी को लीज पे भी जो है दैट इज इलीगल अगर ये किसी को लीज पे देते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूं कि बोर्ड सिर्फ मैनेजरियल एक्टिविटीज कर सकती है, मगर इस किस्म के डिसीजन जो है दैट इज नॉट पॉसिबल, लीगली भी नहीं कर सकती, क्योंकि आज एफसी कॉलेज है, बोर्ड इज अ डिफरेंट थिंग, इसकी ओनरशिप जो सी है वो प्रेस्टीज चर्च यूएसए के पास है। सिमिलरली जॉनसा है, यूसीएच जॉनसा है, इसकी ओनरशिप प्रेस्टीज चर्च यूएसए के पास है, इसकी ओनरशिप एग्जीक्यूटिव बोर्ड ऑफ द मेथोडिस्ट चर्च के पास है, ये दोनों को डिसीजन ले सकते हैं। अच्छा, किसी को लीज करना ना, अदरवाइज एवरीथिंग इज इलीगल। ठीक है, तो यानी कि अभी ये जितने भी ये पिछले दो साल में जो डिसीजंस हुए हैं एग्जीक्यूटिव ने मेथोडिस्ट चर्च की जगह चर्च ऑफ पाकिस्तान को इंक्लूड कर दिया, ऑल डिसीजंस दैट दे हैव मेड आर इलीगल, और उनको माइनस भी नहीं ये कर सकते, उनकी रिप्रेजेंटेशन जरूरी है, उनकी रिप्रेजेंटेशन के दे ओन दोस प्रॉपर्टीज। सर्टेनली सर्टेनली, ठीक है ठीक है। हाँ जी, इसमें कुछ और भी ऐड करना चाह रहे हो? एक कमेंट ऐड कर सकता हूँ कि देर आर डिफरेंट, जितना मुझे अब अंडरस्टैंड किया है, देर आर डिफरेंट टायर्स इसके ऊपर काम करने की जरूरत है। एक है बोर्ड गवर्नेंस का, एक फंड रेजिंग का, स्टार्टिंग विद द स्मॉल, फिर जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो जॉर्ज अपना माइक आप ऑफ कर लें प्लीज, आवाज नहीं आ रही दूसरों को। आसिम जी, जी हाँ जी, थैंक यू जी, बात कीजिए जी। मैं ये कह रहा था कि डिफरेंट टायर्स हैं जिन पे काम होने की जरूरत है। टीयर वन इज लाइक गवर्नेंस ऑफ द बोर्ड, फिर फंड रेजिंग नेक्स्ट क्वेश्चन है, और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है जो मैंने ऑब्जर्व की कि द वैल्यूज ऑफ एफसीसी, उसको भी ट्रांसलेट करना इन द क्रिश्चियन कम्युनिटी स्टाफ, और इसके ऊपर भी काम करने की जरूरत है। तो देयर आर डिफरेंट टीयर्स जिस पे काम करने की जरूरत है, कि यूसीएच के जो वैल्यू सिस्टम है वो क्रिश्चियन कम्युनिटी की, उसकी अवेयरनेस प्रोग्राम्स बनाए जाएं टू वे फॉरवर्ड। फिर बोर्ड पे डिफरेंट लोग हैं हु हैव दैट स्टैचर के वो दे कैन बात कर सकते हैं और वो उसमें कोई रिवाइवल लेके आ सकते हैं। देन यू नीड डिफरेंट टीम्स, ये देयर इज अ लॉन्ग वे फॉरवर्ड। प्राइमरी हमें तो जो वैल्यूज एफसी यूसीएच की, उस पर भी काम करने की बहुत ज्यादा जरूरत है अमंग द जनरल पब्लिक, सो दैट दे कैन स्टैंड विद अस एंड देन आवर कमिटेड लीडर्स कैन टेक वे फॉरवर्ड विद द सपोर्ट ऑफ क्रिश्चियन कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान एंड इंटरनेशनली। दोस्तों, अब दो घंटे हो गए हमारी मीटिंग को, मुझे पता आप सारे बहुत मसरूफ हैं, अगर लेकिन आप सारे फील करते हैं कि अभी थोड़ा टाइम और देना चाहिए तो वे आर वेरी हैप्पी टू कंटिन्यू, लेकिन अगर आप समझते हैं कि दो घंटे बहुत ज़्यादा थे
It's entirely up to you. It's your decision. एक बिल्कुल छोटा सा मैं सारी डिस्कशन सुनने के बाद कोई पॉसिबिलिटी है कि कुछ यहाँ पे कुछ बुजुर्ग इधर उधर जो भी है वो सारे मिलके बैठ के तो कुछ सोल्यूशन बना लें इकट्ठे मिलके तो इन सारी चीजों से निकल के तो फिर बोर्ड को भी वो कहें कि अच्छा भाई रिवाइज कर ले बस मेरी ये सजेशन है कि परहैप्स दिस इज वन ऑफ द वे वरना तो लिटिगेशन का तो मैं खुद कह रहा हूँ कि मैं अंदर से जला हुआ हूँ कि भाई मेरे पैसे मैं भी डोनेशन देता रहा हूँ ओके मेरी वाइफ भी वहां पे काम करती रही है उसको भी तनख्वाह नहीं मिली है अभी भी पैसे इन्होंने देने हैं हमारे मैं इस मसले के लिए नहीं हूँ पाया बैठा हूँ मैं ये कहता हूँ कि हाँ जी अगर ये फिर कि उन्होंने हम मुकदमा वो करेंगे फिर वो करेंगे फिर वो करेंगे ओके ये नहीं बैठ जाए किसी तरीके से कोई हमारा हमें ले ले और दोनों दलों को बिठा ले और कहे कि मेहरबानी करो दोनों को खत्म करो और आगे चले ऐसा है ट्रस्टवर्दी पार्टी ऐसी जो दोनों साइड्स को बिठा सके तो मैं कुछ भी नहीं कह सकता मैंने एक आइडिया दिया अगर ठीक है प्राइवेट कम्युनिकेशन में देखें और भी कुछ मसाइल उठे थे रिसेंटली मुझे पता चलता है कि हाँ जी लोग बैठ के और उन्होंने बजाय कोर्टों में जाने के घर में बैठ के वो मसले को हल किया है उन्होंने मुझे पता है जी तो बात लंबी हो जाती है जो सीधा काम करे ठीक है दयानतदारी से मेहनत से और एक लफ्ज होता है पैशनेटली विद पैशन कौन कौन लेके आया क्वेश्चन देकर आसिफ साहब मुझे जो उम्मीद ये है मुझे उम्मीद है कि वो जो नेक्स्ट सुप्रीम कोर्ट वाला एक्शन है उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है तो आप लोग दुआ कीजिए आई एम श्योर के यू मे हियर यू नो के कुछ अच्छी बातें जो है वो हो जाए क्योंकि ये जो लास्ट वीक में जो पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्युनिटी ने जो स्टैंड लिया है मुझे लगता है कि इस काफी लोगों को झंझोड़ा है और बहुत सा अच्छा आउटकम इसमें से आएगा That's so well. अंकल जार कुछ कहना चाह रहे थे नहीं नहीं I was merely clarifying for the situation that the mediation is the way forward I mean ये भी हमारी क्रिश्चियन स्पिरिट भी है हम दूसरी कौमों को क्या बताएंगे कि हम सीधे कोर्ट में चले जाते हैं और बाइबल में लिखा है कि पहले खुद करो माफ करो साथ के 70 बाप माफ करो ये वो तो खासकर जब पादरी साहिबान इसके चेहरे मोह रहे हैं इस जो कहते हैं कि पूरी सिचुएशन के तो आई थिंक वी शुड बी आल्सो प्रोवाइडिंग एज एग्जांपल एज वेल एज अ क्रिश्चियन सॉल्यूशन टू दिस एंड मीडिएशन इज द वे फॉरवर्ड है कि हम इसमें डॉक्टर पीटर डेविड को भी इन्वॉल्व करें सारी डिस्कशन के बीच में जो हम इन फ्यूचर करेंगे मेरे ख्याल में वो भी काफी हेल्पफुल हो सकते हैं फंड्स के बीच में भी yes. और कंट्रीब्यूशंस सजेशंस के लिए जी उनकी उनकी भी बड़ा वैलिड पॉइंट है बेटर हाफ आज हमारे साथ हैं मिसेस शमीम डेविड हमारे साथ है शुरू से इस मीटिंग के अंदर आशर आप कुछ कह रहे थे मेरे ख्याल वो आपकी ऑडियो कुछ समझ नहीं आई किसी आपको मेरी आवाज आ रही है अब इज इट बेटर नाउ इट इज अच्छा मैं यही कह रहा था जी डॉक्टर डिस्ट्रीब्यूटिंग की बात तो आई वुड आल्सो सेकंड दैट सबसे पहला स्टेप इस सारी डिबेट के अंदर ये चीज आ रही है कि जब रिकंसिलिएशन नहीं होगी सारे मिलकर बैठेंगे नहीं एक मिनिमम कॉमन एजेंडा जो कि यूसीएच को दोबारा पांव पे खड़ा करने का है तो ये सारी चीजें बनना ये कोर्ट के मैटर्स हो रही है तो दिस इज गोइंग टू कंटिन्यू सो फर्स्ट स्टेप शुड बी रिकंसिलिएशन बढ़ाना चाहिए इन सबको और इस चीज को जरा सजीदगी के साथ बात करनी चाहिए हाँ जी बहुत बहुत शुक्रिया ये है कि ये मीडिएशन के बगैर रिकंसिलिएशन होना शायद मुश्किल होगा तो ये मीडिएशन तो वही करवा सकता है जिसपे दोनों साइड्स जो है ट्रस्ट करती हैं तो मुझे नहीं पता आप चूंकि जो पाकिस्तान में रहते हैं जानते हैं कि कौन कोई ऐसी टावरिंग पर्सनैलिटी है जो दोनों जिसपे दोनों ट्रस्ट करते हैं और जो दोनों को क्रॉस द टेबल जो है बिठा के
तो किसी किसी पॉइंट पे इनको अग्रीमेंट पे ला सकते सर, है सर ऐसी वो है, दुआ कीजिए कुछ अच्छा निकले समझे। आमीन। चले ऑन दिस पॉजिटिव नोट, आई वुड लाइक आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आशर जॉन का और अजीम मसीह का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इसमें मेरी मुआवनत की और पॉइंटेड क्वेश्चंस करने के हवाले से, और आप सभी अजीजों का, आप सभी मेरे लिए बहुत मोहतरम है, आपकी पार्टिसिपेशन का, आपके टाइम का मैं बहुत मशकूर हूँ। और ये हमारी पहली मीटिंग नहीं है और मेरा ख्याल है कि ये आखिरी भी नहीं है, क्योंकि मसला जब तक ये रिजॉल्व नहीं होता कोशिश करेंगे कि ऐसे मिल बैठ के तो हम इस पे बात करते रहें। थैंक यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस एवरीवन। थैंक यू।